मलामत करने के लिए बोला उसको, भाई ये हल्ला क्यों कर रहा है? Good morning to all of you. Today, as you all know, that today is the Independence Day of India, and we are now just live on the Facebook. Happy Independence Day to all of you, and this is the program which is now live on the Ayush Darpan's journals YouTube page as well as in the Facebook page. So I welcome to all of you in this program, as this program is jointly organized by Ayush Darpan Foundation India and the Australia, the Vaibh Ayurveda, as well as the Council General Office of the Melbourne and Ayush Ministry, as so many and dignitaries are joining in this program. So let's start the program with the national anthem. I just start the national anthem. And you all just memorize or sing on your, wherever you are, just giving proper honor to our national anthem. So good morning again to all of you. So now we formally start the program, and I'm just giving hand over the mic to Dr. Vanita Sharma from Australia, and she will continue the program as per the schedule. Dr. Vanita Sharma. Namaste, happy Independence Day. We are very happy to share the nation's celebration today on the eve of 74th Independence Day in India. And we are trying to keep our Indian culture and values alive, even though we are far off, like in Australia. And we are looking to celebrate and get our dignitaries and everyone to share with us
as well as, like, first of all, I would really like to thank you all who are attending first and sharing our celebration. But on the other side, I feel honored to represent from Australia on the great nation, India's Independence Day, on behalf of, like, the Indian diaspora from Australia. And I would like to thank you very much to the Consulate General of India, Melbourne, Australia, especially the High Commission, Indian High Commission from Canberra, for all the support they have been rendering throughout, while we all Indian nationals are here in overseas, here overseas, like far off, like from our country, and keeping us connected, keeping us connected to India. Therefore, I would thank you also, Dr. Naveen Joshi from Ayush Darpan General, to create this platform across the globe to celebrate the Independence Day. And I would like to thank you, our media partner, our dignitaries, especially the Ayush Health Ministry, for supporting and contributing as Secretary Dr. Rajesh Kotecha wanted to be present, but it's such a day that it's being celebrated throughout the globe by the Indian diaspora, so he couldn't make it on the occasion. And we are really thankful for the Ayush Ministry and Ayush Director, Dr. Chandraketu Tivaitia, the Ayush Director, and even our Honorable Dr. Dinesh Katoch, as well as, like, our UN representative, Professor Ramkrishan Shah, who has, like, taken out time and is going to join us to celebrate, share the nation's celebration, apart from, like, not only in India, but from Australia, from Chicago. Dr. Ramkrishnanji is joining, and all the Indian citizens who have joined us to watch this program live from India and Australia, the neighbor partners. And I feel privileged to have taken this initiative and represent Indian diaspora from across Australia for the first time on India's 74th Independence Day, 15th of August, 2020, when the whole mankind is striving to live, exist, and once again be fighting for our freedom, not from the tyranny, oppression, or persecution, but from obliteration and complete destruction that's going around the whole globe with the COVID-19. Despite the war we are fighting at two ends, the health and the wealth, it's gratifying to see the enthusiasm and the festive spirit in the Indian diaspora across Australia that enlivens my patriotic spirit for our motherland, India, that set its value in us. Mankind, that word has a new meaning for all of us today. We can't be consumed by our petty differences anymore. We will be united in our common interests. We will not vanish without a fight. We are going to live on. We are going to survive. Today, we celebrate our Independence Day. Welcome to all. Jai Hind. And I would like to welcome, like, our Dr. Chandraketu ji,
who has already joined us, like Dr. Chandraketu Tivetia, who is the Ayush director and the president of for the Ram Mandir Sanstan. And we are greatly honored to have Dr. Chandraketuji among us. And I would hand over now to him to address the nation, the Indians across the globe. Thank you and welcome Dr. Chandraketuji Tivetiaji. Please, I hand it Thank over you. To you. It's a very glorious moment for us that you are celebrating the 74th Independent Day, along with the Australian, along with the Indians. It's a more than glorious that we are having, accompanying with Brahm Rishi Shri Kumar Swamiji globally, who is internationally famed by the Mantra Chikitsa. Please, Swamiji is along with us, along with you. Dr. Vinita, give me the opportunity to speak for celebrating the Independent Day. Virtually, our Vedas says that Sahanantu Sahano Bhuktu Sahano Virya Karvavahi Tejasvinav Dhita Mastuna Vidishamahi, ke everybody should be a liberal position. Sabko Satantrata ka Poorn Adhikar hai. Aur isko aap sabhi ne bade acche dhang se 74 varsh purv paya hai. Aur aaj hum सभी जो एकत्र हुए हैं वो हमारे साथ जी, मिस्टर राजकुमार जी, ऑनरेबल कंसल्टेंट जनरल ऑफ इंडिया मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया, डॉक्टर दिनेश कटोच, इज माय बेस्ट फ्रेंड इन इंडिया, इज द एडवाइजर, आयुष एडवाइजर इन अवर सेंट्रल गवर्नमेंट मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ऑफ आयुष, मिस्टर रामकिशन शाह, UN representative Professor Uma Shankar Nigam, Professor G.S. Tomar, Dr. Vara Prasad, Dharmendra Dhade, and Dr. Vijay Kushwaha, basically belong from the Bombay, Dr. Naveen Joshi, and Dr. Vinita Sharma, excellent speaker. Our great, great ex-Prime Minister Chaudhary Charan Singh several times repeated that our country cannot be progress, our country cannot be achieve their goal without the progress of the villagers, without the progress of the rural areas. In his book, The Indian Economy, the nightmare of the Indian economy is causes and cure. Gaon ke raston par jaye bina hum kisi bhi rashtra ka samrudh nirman nahi kar sakte. So now, your conference is basically based globally for encouragement of the herbs in India as well as for the world. My daughter Payaswani is along with you. She knows very well that how to struggle our farmers in India and how to struggle in every world, in every part of the world. So without the conquer, without the struggle, without the amazing the pursuit of agriculture, without the boost of the agriculture, you can't achieve the goal of independence. Now, the growth of the total GDP, agriculture growth is the totally given the strength to the total GDP. It's okay, doctor. Just take your time. That's okay. We can hear you. You're audible.
several veterans, several females and males sacrificed their lives to get the liberation from the colonialism. Now, Australia as well as India, they are now very good neighbor. The Prime Minister want to eat the samosa with Narendra Modi ji, and Narendra Modi ji visited several times Australia. There is a chronology you have seen. In the our Vedas, the samano mantra samiti samani samanam sahmana chitte sham samanam mantra bhi mantra yana samayinu visha chahumi. कि हमको सभी को एक रास्ते पर आना है. वसुधैव कुटुंबकम वर्ल्ड ग्लोबलाइजेशन का जमाना है और हमारे वेदों में तो बहुत पहले से कहा है कि वसुधैव कुटुंबकम. और इस नारे को इसको हमारे ब्रह्म ऋषि कुमार स्वामी जी ने पूरे विश्व में एक सूत्र में पिरोया है. इसी अभियान में आज ब्रह्म ऋषि कुमार स्वामी जी हमारे साथ हैं. उनका वो किसी परिचय के मोहताज नहीं है. उनके आशीर्वाद से जो हमारी मंत्र चिकित्सा है वो पूरे विश्व में फैल रही है. और मैं कुछ ऐसे कि हमारा किंगडम कैसी हो, हमारा राजा कैसा हो, हमारा राष्ट्र कैसा हो, इस विषय पर भी मैं बोलना चाहूंगा कि हमारा राष्ट्र जो है ओम इदम में ब्रह्मचय क्षत्रम चोभे श्री अश्नुताम मय देवा दत्तु श्रीमोत्तमाम तस्सई ते स्वाहा. ओम कृतम में दक्षिण हस्ते जय में सब व्याहित गोजित भयासम अश्वजित धनंजय हृणजित. कि मेरा जो राजा है वो ब्रह्मत्व एवं क्षत्रित्व से परिपूर्ण हो, उसके अंदर श्री विराजमान हो. जब उसके अंदर श्री विराजमान होगा तो वह न्यायप्रिय होगा, और जो वह न्यायप्रिय होगा तो राष्ट्र का विकास होगा. और जो वर्ल्ड ग्लोबलाइजेशन का एक नारा आजकल दिया जा रहा है तो हमारे यहाँ तो पहले से ही वसुधैव कुटुंबकम का नारा दिया गया है. तो मेरी बेटी स्वयं ऑस्ट्रेलिया में है और आज का जो समय है वैश्विक विचार पर हम ये सोचते हैं कि हमें सभी को एक दूसरे के करीब आना है. भारत से आप स्किल्ड और अनस्किल्ड लेबर ले जा सकते हैं. ऑस्ट्रेलिया के पास बहुत बड़ा लैंड पड़ा है, उसमें आप अनेक प्रकार की हर्ब्स को जनरेट कर सकते हैं, लगा सकते हैं, और उससे वो कल्टीवेशन आपकी इकोनॉमी को बूस्टअप कर सकता है और भारत की इकोनॉमी को भी बूस्टअप कर सकता है. हमारा किसान एक हेक्टर में अनेक प्रकार की सब्जियां उगा लेता है, अनेक प्रकार की अन्न धान लगा लेता है. जैसे कि ऑस्ट्रेलिया में जब धान चल रहा है तो कई किलोमीटर तक धान ही धान लगता है. लेकिन अगर हमारी टेक्नोलॉजी को अपनाया जाएगा, हमारी इंडियन टेक्नोलॉजी को अपनाया जाएगा, तो वो 5 एकड़ में ही सब प्रकार की सब्जियां, सब प्रकार के अनाज और सब प्रकार की दालें उगा लेता है. तो मैं संक्षिप्त में, क्योंकि भारत माता के आप सभी सपूत हैं और विश्व में हमारा नाम कर रहे हैं, मैं आपको सादर प्रणाम करता हूँ. और आपके साथ जो विशिष्ट अतिथि हैं उनको भी सादर प्रणाम करता हूँ. और आज गुरुवर जी के सानिध्य में हमने ये जाना है कि हमारे पास मंत्र चिकित्सा कितनी बड़ी चीज है, और इस कोविड काल में उन्होंने अपने आप को इस बात के लिए प्रमाणित भी किया. और मैं भी कहूंगा कि विनीता जी से बात होती रहती है कि आप अधिक से अधिक औषधियां जो हैं हमारी आयुर्वेदिक औषधियों को अपनाएंगे तो किसी ना किसी रूप में कहीं ना कहीं पूरे विश्व को वैचारिक स्तर पर ही नहीं शारीरिक स्तर पर प्रभावित करेगी. और कहा भी है मेधाम में वर्णो दधातु मेधा अग्नि प्रजापति मेधाम इंद्रश्च वायुश्च मेधाम धाता दधातु में. इन्हीं शब्दों के साथ विनीता जी आप अपने आगे के कार्यक्रम को चलाएं, और मैं चाहूंगा कि गुरुवर जी अपने शब्दों से हमें अभिभूत करें. ये ऊपर वाला नमस्कार टू ऑल माय हर्ट लेफ्ट नमस्कार टू ऑल माय हर्ट फेल विशेष फॉर ए 37th इंडिपेंडेंस डे. आई वुड लाइक टू ग्रेट मिस्टर राजकुमार ऑनरेबल कंसल्टेंट जनरल ऑफ इंडिया मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया डॉक्टर दिनेश टोच आयुष एडवाइजर UIL प्रोफेसर रामकृष्ण साह UN रिप्रेजेंटेटिव प्रोफेसर उमा शंकर निगम प्रोफेसर GS तोमर डॉक्टर वारा प्रसाद
धर्मेंद्रा डाने जी, डॉक्टर विजय कुशवाहा, डॉक्टर नवीन जोशी जी, डॉक्टर डी एन वनीता शर्मा जी, डॉक्टर चंद्र केतु जी, डायरेक्टर ऑफ आयुष विभाग, मैं आपका सबको धन्यवाद करता हूँ कि आपने इस सुंदर अवसर पर जो भारत का स्वतंत्रता दिवस है, जिसकी अभी प्रधानमंत्री जी की मैं स्पीच सुनकर आया था, कि बड़ी सुंदरता से वो बोल रहे थे कि कैसे हमने अपने पर निर्भर होना है, कैसे देश को पूरे विश्व को सुखी करना है, और इसके बिना देश सुखी हो भी नहीं सकता। ये जो मेरी बात मैं आपको कह रहा हूँ, ये तो मेरा कोई नारा तो है नहीं, क्योंकि मेरा अब जैसे हम कहते हैं कि सूरज लाइट देता है, ये नारा है जिसने नहीं देखा, लेकिन जिसने देखा है वो नारा नहीं लगाता, वो आपको लाइट को दिखा देगा। हम सब एक हैं, ये सब बोलते हैं लेकिन पता नहीं है, हैं सब एक ही, वेद ठीक कहते हैं। तो मैं आपको प्रैक्टिकल दिखा दूंगा कि हम एक हैं, फिर आप नारा नहीं लगाएंगे, फिर आप बोलेंगे नहीं, क्योंकि आत्मा सबकी एक है। गीता के दूसरे अध्याय के 23वां-24वां श्लोक है, जिसमें भगवान श्री कहते हैं कि सबका आत्मा एक है। ये किसी ने नहीं कहा, आज तक पूरी दुनिया में किसी ने कहा ही नहीं है, सिर्फ गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि हमारी सबकी आत्मा एक है, और आत्मा सर्वव्यापी है, और ऐसी कोई जगह नहीं जहाँ आत्मा नहीं है। और आत्मा नैनम छिदंति शस्त्राणी, नैनम दहति पावका, न चैनन कलेदंति अपूर्ण शोषिति पावका, ये कटता नहीं है, टूटता नहीं है, इसे हटा नहीं सकते आप, जला नहीं सकते। वो है क्या, उसका किसी को नहीं पता। अध्यात्म जो शब्द है, धर्म जो शब्द चलता है, जैसे आयुर्वेद है तो आयुर्वेद में चलता है, अध्यात्म जो समय चलता है वो आत्मा और परमात्मा भी चलता है। जहां भी आत्मा का नाम है, परमात्मा का नाम है, गॉड का नाम है, ईश्वर का नाम है, वो रिलीजियस है और स्पिरिचुअल है, उसका पता है नहीं किसी को। बोल सब रहे हैं, बोलते ठीक है, लिखा है ठीक है, जैसे मेडिसिन के बारे में सब बोल रहे हैं, लेकिन किसी ने देखी नहीं। तो आत्मा परमात्मा को जाने बिना आपको ये जो मंत्र है, कभी आपको मैं मिलेंगे ऑस्ट्रेलिया में, अफ्रीका में, कनाडा में, सभी में गया हूँ, मैं आपको लाइव ये दिखाऊंगा कि हमारा बैक्टीरिया क्या है, वायरल क्या है, कोरोना क्या है, आप देखेंगे, अपने माइक्रोस्कोप से देखेंगे, और ये कैसे मिट रहा है, कैसे जा रहा है, वायरल में कितने फंगल है, कितने वायरल है, कितने बैक्टीरिया है, आप उसको, और मंत्र है खाली, और कुछ दुनिया हरी जो हर्बल की ऐसी एक्सट्रैक्ट है, जिसे WHO ने, सभी डिपार्टमेंट ने जिसे कहा है, और आयुष विभाग ने भी जिसे माना है, वेदों में भी माना है, WHO या कोई माने ना माने, अगर वेद मानता है तो वेद में सब कुछ है। अगर वेद की आप नहीं मानते कि आज ना मानो, कल आपको मानना पड़ेगा। जो भी एलोपैथिक दवाइयां है वो सारी नुकसान के अलावा कुछ नहीं कर रही। अब कितना विकास आपने कर लिया, कितनी उन्नति कर ली। अब ऑस्ट्रेलिया में गया तो इतनी बीमारी है, इतना कैंसर है, इतने ऑस्ट्रेलिया में लोगों को प्रॉब्लम है, स्किन की प्रॉब्लम है, अर्थराइटिस है, रूमेटिज्म है, गाउट है, सब बीमारी है, उसका प्रयोग कर लेना, आपकी शुगर खत्म हो जाएगी, वायरल खत्म हो जाएगा। इसको मेरी बात नहीं सुनना, आप अपने माइक्रोस्कोप से देखना, अपनी बॉडी से देखना, अपने वातावरण से देखना, देख रहे हो। और इतने में एक जो हर्बल है, जड़ी बूटी है, जो आपको देखिए, जो वेद में लिखी हुई है, मेरी जो भी बात है वो शास्त्रोक्त है, उसका जो मंत्र है बोलेंगे, और 5 मिनट के अंदर वो सारे वायरल समाप्त हो जाएंगे, बॉडी से भी खत्म हो जाएंगे, हमारे शरीर से भी खत्म हो जाएंगे, हमारे नाक से भी खत्म हो जाएंगे, और वो 1 मिनट तक आपको आएंगे नहीं। ये WHO ने भी लिखा है इसके बारे में, लेकिन मैं प्रैक्टिकल आपको दिखाऊंगा। कभी ऑस्ट्रेलिया आया, कभी आप यहाँ आए, अमेरिका में, कनाडा में, पूरे इंग्लैंड में लोगों को, बड़े बड़े डॉक्टरों ने देखा कि हमारी बॉडी में जो फंगल था, वायरल था, जिसका इलाज नहीं है, जिसका दुनिया में कोई इलाज नहीं, और वो 5 मिनट में समाप्त हो गया। ये प्रवचन का नारा नहीं मिला, ये आयुर्वेद ग्रंथों के सार में आपको बता रहा हूँ। तो अभी डॉक्टर चंद्र केतु ने भी कई बार देखा उसको, और बड़े भारत के राष्ट्रपति को भी दिखाया, तो बड़े प्रसन्न हुए, बड़े खुश हो गए। राष्ट्रपति हमारे बड़े क्लोज है, और इस आयुर्वेद की जो महिमा है वो बिना उत्कीर्ण के नहीं जाती। सपो द्वारा परिहार लगाया कि परिहार के बिना आयुर्वेद काम नहीं करता, नाम मात्र काम करेगा, करता है, लेकिन परिहार के साथ ही अद्भुत कार्य करता है। आपका कोई रोग है, कोई प्रॉब्लम है, कोई भी आपकी बीमारी है, अभी आपका बिजनेस सारा धन पे है, बीमारी नहीं है तो बना दो। हमारा है आत्मा तत्व से, जैसे हम अपनी माता पिता का इलाज करते हैं, जैसे भाई का इलाज करते हैं, जैसे अपना इलाज करते हैं। तो अभी हमारे लिए तो जो पेशेंट है वो तो कोई बिजनेस है ना, पेशेंट हमारे लिए आत्मा नहीं है कोई, लेकिन आयुर्वेद के लिए आत्मा है, क्योंकि आयुर्वेद के ऋषि ने आत्मा को जाना कि आत्मा तो समय है। हम अपनी माँ के साथ चीटिंग करेंगे, अपने पिता के साथ, बच्चों के साथ चीटिंग करेंगे, तो अब जगह चीटिंग ही चल रही है, झूठ चल रहा है, लेकिन जब आप देखेंगे, और चीटिंग से धन नहीं आता, धन और चीटिंग से धन आपको खराब करेगा, देश को बीमार करेगा। सुख का जो धन है, सच्चा जो धन है, वो आपके देश को ठीक करेगा,
धन बढ़ा गया लेकिन सभी बीमार है, एक भी ऐसा व्यक्ति नहीं जिसको बीमारी नहीं। उनकी जाएगी इसी मंत्रों से, जाएगी इसी रूप से, सापो द्वार से। आप देखेंगे ब्लड प्रेशर आपका इतना, इतनी इतनी बीमारी है। योगा आप करते हो, योगा का अर्थ ही नहीं पता आपको, योगा फिजिकली का नाम योगा नहीं है। योग का अर्थ है जुड़ना, एक होना, एक किसी होना, हमारी आत्मा का परमात्मा से एक होना। वो जैसे आप योग होंगे आपका वेट घटने लगेगा, ओवर वेट घटने लगेगा, शुगर घटने लगेगी। मेरे को 40 साल हो गया, मैं कभी कमरे से निकला नहीं, कोई मैंने व्यायाम नहीं की, कोई एक्सरसाइज नहीं किया, मेरी खूब डाइट है, सन भी मैंने नहीं देखा। और मैंने जिंदगी में 60 साल 65 साल में कोई दवाई नहीं खाई, कोई नहीं खाई, सिर्फ उसके तत्वों को आप देखेंगे। बड़े बड़े रोगियों को आप ले आओ, किसी तरह के कैंसर के पेशेंट ले आओ, वो ठीक हो जाएंगे। आपको लगता है कि हम धोखे से ठगी दवाई बना के पैसा कमाएंगे, उससे आपका देश नष्ट हो जाएगा, खराब हो जाएगा सारा, कोई फायदा नहीं करेगा। ये जो आयुर्वेद दवाई है इसे देश में सुखी भी आएगी और धन भी बढ़ाएगा। आपको लगता है कि हम ठगी मारने से धन कमाएंगे, ठगी मारने से आप अपना भी नुकसान करेंगे, देश का भी नुकसान करेंगे और धन भी आपका खत्म हो जाएगा। सच के पैसे से, सच्ची सच्ची चीज से आपका बड़ा धन रहेगा, देश सुखी हो जाएगी, सारा समाज में धन ही धन आ जाएगा, वो रोग ठीक हो जाएगा, इतना धन आएगा आप संभाल भी नहीं पाएंगे। वो ब्रश है, कभी डॉक्टर चंद्रकांत जी कहेंगे मैं आपको बताऊंगा, आप प्रैक्टिकल देखना और मेरी बात पे विश्वास नहीं करना, विश्वास तो गलत चीज का नाम है, फैक्ट मैं आपको दूंगा। ये देखो माइक्रोस्कोप है, ये आपने इसको देखा, ये कोरोना है, ये वायरल है, ये फंगल है, ये इन्फेक्शन है, ये बैक्टीरिया है, 5 मिनट में वो खत्म हो जाएगा। आप अपने माइक्रोस्कोप से देखो, तुम्हारी फिर आएगा नहीं। कभी डॉक्टर साहब ये कहेंगे, मेरे बड़े परम मित्र है और मैंने इन पर बड़ी बड़ी श्रद्धा है, तो मैं उनको सम्मान करते हैं। उन्होंने भारत के जो जो विभाग था स्वास्थ्य विभाग का, मुझे उन्होंने सलाहकार भी बताया था, बड़े विभागों का सलाहकार बताया था, तो मैं इनका धन्यवाद भी करता हूँ। और जो आप सभी आए हैं, आपने जो सुना है मुझे, तो सुनने से कोई फायदा नहीं होगा, आप प्रैक्टिकल देखना, खुले तो आप सब सुनते हैं, उससे कोई फायदा नहीं है। तो जो प्रैक्टिकल का भी मैं आपके पास आऊंगा, और मुझे केवल डॉक्टर चंद्र की तुला सकती है, मेरे को मिलने के भी 5 साल में 1 मिनट का नंबर आता है, इतने लोग है आप कलमा भी नहीं कर सकते। आप कभी बुलाएंगे, क्योंकि आप विश्व के उस प्रारूप के अंदर बैठे हैं जहां जनता तक पहुंचा सकते हैं। तो मैं आपको, मेरे बोलने में कोई गलती होगी हो तो मैं कोई ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं, अनपढ़ आदमी हूँ, मूर्ख भी आदमी हूँ, और जो मैंने बोला है तो जो पायस जी है जिनका नाम बेटी, अच्छा पायस बेटी डॉक्टर साहब की बेटी, बड़ी लायक बेटी है, तो उनको भी मेरा प्यार है, मेरा अभिनंदन, क्या बोलता हूँ, मेरा लव है। तो पायस को भी मैं धन्यवाद देता हूँ। और कभी आप ऑस्ट्रेलिया आइए, आए तो आप उसको देखना, वो सारी चीजों को, फिर आप हैरान हो जाओगे, देख के खुश भी होंगे। और वो अथा जितना धन तो आपके पास लेने लगी रहेगी, जितना आपके देश का बजट है उससे ज्यादा तो आपको रोज आने लग जाएगा, ऐसा अद्भुत है। आपके चरणों में कोटि कोटि वंदन, कोटि कोटि नमन। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू होलीनेस ब्रह्म ऋषि श्री कुमार स्वामी जी। You are on a spiritual journey, Your Holiness, and we are blessed to have your blessings, like by presenting your thoughts, like on this such an auspicious day here, and your blessings has come through to us, like through Dr. Chandraketu ji, and hamara bahut bahut abhinandan and gratitude आपको। और मैं आपका थोड़ा सा लोगों को बता दूं कि हिज होलीनेस ब्रह्म ऋषि श्री कुमार स्वामी जी इज अ इंटरनेशनली एक्लेम्ड स्पिरिचुअल पावर ऑफ दिस सेंचुरी। हिज मैसेज ऑफ इंटरफेथ हार्मनी इज सिंपल प्रिसाइज एंड फोकस्ड ऑन वेलफेयर ऑफ द होल ह्यूमैनिटी। ही हैज सक्सेसफुली एक्वायर्ड the ancient secrets and has delivered them in simple practical form, and their effects can be examined by the modern science. And Gurudev, as His Holiness is popularly called by his followers, has extensively traveled the globe with a mission to instill the virtues of equality and brotherhood in the people belonging to different religions. Through his conventions in several countries in Asia, North America, Europe, Africa, Middle East, he has spread the message of equality, brotherhood to different religions. His conventions draw people from all walks of life, including intellectuals, political leaders, film personalities, bureaucrats, medical practitioners, and scientists. Gurudev
makes people aware of the power of cosmic grace at his conventions and conferences. We are really obliged and grateful that this Swamiji has been convened with Ambassador of Peace by our Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, and has been various awards have been conveyed to him, and certifications being issued. Even in US, like there is a proper organization, and in New Jersey, also Barack Obama's brother also convened in Varanasi at some stage. So we are really grateful, Swamiji, for taking out some precious time of yours to bless us on this Independence Day. Thank you. And we would have a grace to get you here to share your wisdom and the ancient secrets you are blessed with Dr. Chandraketuji again, and get you to address the whole globe today. Also, you have blessed us and the whole globe with your glorious presence. Thank you, and our gratitude to you and Dr. Chandraketuji, the Ayush director. Thank you very much. Now, I would like to play the president's speech on behalf of the Consulate General of India, Melbourne, which was an honor for us to receive that this morning itself, like from the Consulate General of India, Melbourne. So we would like to play that now and give a ovation to our great nation, India. Thank you, Dr. Naveen Joshi ji, if you could kindly.
नमस्कार डॉक्टर डॉक्टर चंद्रकेतन। हाँ जी डॉक्टर, मेरे पास जो है सत्या मेडिकल ग्रुप के चेयरमैन और सीनियर मेडिकल ऑफिसर तजिंदर हैं, ये दो दो मिनट बोलेंगे। हाँ जी, फॉर द बूस्ट ऑफ आवर इकोनॉमी। हाँ जी, कम्युनिटी, ये दो दो मिनट ये बोलेंगे। अच्छा जी, लीजिए डॉक्टर तजिंदर है ना, डॉक्टर तजिंदर, डॉक्टर तजिंदर।
Dr. Vinita, now start the program. The Dr. Vinita.
Hello. Yes, now start. Just a second. Now I would request Dr. Tejendra, the senior medical officer, and he works with he's a SMO, senior medical officer, and works with Dr. Chandraketuji at the North Delhi Municipal Corporation. So I would request Dr. Tejendra to please come online. Thank you, and convey your message. Thank you. I think Dr. Tejendra is not in. Dr. Chandraketuji, Dr. Chandraketuji, do that one. And Hanji. Yeah. He's with him. Chandraketuji, please unmute yourself. Yeah. Namaskar. आप सबको इंडिपेंडेंस डे की हार्दिक शुभकामनाएं. जैसा कि आप सबको विदित है कि ये स्वतंत्रता संग्राम कितना लंबा रहा और उसके बाद हमको आजादी मिली है, तो वो आजादी किसी भी रूप में कम ना हो पाए उसी में हमारा आयुर्वेद को भी हम आगे बढ़ाएं साथ में, क्योंकि आयुर्वेद को भी पीछे काफी सालों तक हम उसको प्रोपगेट नहीं कर पाए ना बढ़ा पाए हैं. आजकल जैसे कोरोना का काफी चल रहा है आप पूरे वर्ल्ड में, तो कोरोना के लिए हम क्या डिकॉक्शन ले सकते हैं? तो आई विल टेल यू अ डिकॉक्शन दैट यू कैन प्रिपेयर एट होम एंड कैन टेक ट्वाइस इन द मॉर्निंग एंड इन द इवनिंग. सो द डिकॉक्शन यू शुड टेक सम टाइनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया गिलोय अमृता गुड़ुची बोलते हैं, तो आप उसका लीजिए, गिलोय को लीजिए, गिलोय का पाउडर या गिलोय की एक डंठल आती है उसको लीजिए आप उंगली के प्रमाण में. साथ में थोड़ा अश्वगंधा पाउडर या अश्वगंधा लीजिए, विदेनिया सोमनी फेरा बोलते हैं. पीपली पाइपर लौंगम, उसमें पाइपर लौंगम भी मिलाइए. एक गिलास पानी में लगभग गिलोय अश्वगंधा पीपली काली मिर्च पाइपर निग्रम तुलसी होली बेसिल जो अपनी होती है हर घर में होती है हिंदुस्तान में. इसके अलावा अगर खांसी वगैरह है तो कंठकारी और वासा मिला सकते हैं. सुंठी लौंग ये चीजें आप मिला के एक डिकॉक्शन बनाएं. एक गिलास पानी में जब आधा शेष रह जाए तो उसको छान कर पूरा परिवार पिए. इससे आप कोरोना की महामारी से भी बचेंगे. अगर स्वस्थ रहेंगे तो आप ज्यादा प्रोडक्टिव हो सकते हैं. इकोनॉमी भी उसी से बूस्ट होती है जब आप स्वस्थ रहते हैं, क्योंकि हेल्थ एंड इकोनॉमी बोथ आर वेरी मच रिलेटेड टर्म्स. व्हेन ए पर्सन इज हेल्दी ही विल बी अर्निंग मोर. तो इसको आप ध्यान रखें क्योंकि कोरोना है आपके ऑस्ट्रेलिया में भी कोरोना है, इंडिया में भी है. तो उससे बचाव के लिए आयुर्वेदिक डिकॉक्शन लें, क्योंकि आयुर्वेदिक हर हर्ब्स में यू विल सी सो मेनी इंग्रेडिएंट्स. When the ingredient is purified and only one ingredient is given, that is called allopathic medicine or modern system medicine. But we have a crude form of the ingredients. All the ingredients are present in these plants. And when these are extracted, that is called one single ingredient medicine. So aap isko lijiye crude form mein, kyunki abhi tak iska koi khas ilaaj bhi aaya nahi hai corona ka. Keval vaccination abhi umeed hai jiski. हो सकता है कि आज है रशिया से जो चल रहा है, लेकिन तब तक आप कोरोना से बचने के लिए ये डिकॉक्शन दोबारा नोट कर लें. गिलोय अश्वगंधा पीपली काली मिर्च तुलसी गिलोय टाइनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया अश्वगंधा युदेनिया सोमनीफेरा पीपली पाइपर लौंगम काली मिर्च पाइपर निग्रम तुलसी होली बेसिल
सुंठी अदरक जो हम यूज करते ही हैं, तो इस तरह की चीजों का आप काढ़ा बना के पिए और स्वस्थ रहें। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं अभी डॉक्टर विकास की तरफ माइक कर रहा हूँ, कैमरा कर रहा हूँ, तो डॉक्टर विकास जो कि संध्या ग्रुप के चेयरमैन है इंडिया में, ही विल बी स्पीकिंग अबाउट इकोनॉमी एंड आयुर्वेद। नमस्कार, मैसेल डॉक्टर विकास गुप्ता फ्रॉम संध्या ग्रुप। टुडे वी आर सेलिब्रेटिंग 74th इंडिपेंडेंस, बट माय क्वेश्चन इज आर वी इंडिपेंडेंट फ्रॉम आवर ब्रेन? क्या हम इंडिपेंडेंट हो चुके हैं? नो, वी स्टिल आर नॉट इंडिपेंडेंट फ्रॉम आवर ब्रेन। टुडे टू गेट द प्रॉपर इंडिपेंडेंस वी नीड टू मेक आवर ब्रेन, आवर लाइफ, आवर यूथ completely independent. Our Prime Minister has said very clearly, Atmanirbhar Bharat. Before the colonial time, India was Atmanirbhar. India was a country which was giving the knowledge, the wealth, the right direction towards how to live, how to behave, and how to make youth empowerment that was far better as per today. As we know that in India, there were thousands of gurukuls, or high quality of educations were given through Vedas, through Adhyatma, and through how to live and how to utilize the nature as per its best quality. Today, what we are doing is, we are not using the way of the living. Like example, we are not following the proper Ritucharya. We are not following, it is called as the seasonal regime. We are not following the Dinacharya, the daily regime. And this impacts our health every day. This impacts our health, not only our physical health. This impacts our physical and mental health both. And that time, immunization. Today we are talking about we got vaccine, we got free from the Corona vaccine. Do you know this? We, in the last 5,000 years of the world, we have seen multiple type of viruses. And how we were vaccines? We were vaccines through the nature. And this corona affects us, not to the animals, not towards the birds more. Why? The reason is we have left over the nature. And still the animals are with the nature. What we are doing is, we are living in a fake world now. It is modernized, highly engineering and highly technology. But how much technology we are approaching, we are leaving behind the nature, the herbs, the right path of living, the right rituals which you are do, either you are Hindu, Muslim, or a Christian, rituals. Ritual doesn't mean it is a religion. Rituals means the right path of living. Like example, if I can, as Swamiji has said about the Bhagavad Gita. In Bhagavad Gita, it is said that the right seed has to be put during the time of pregnancy. As we were discussing in the morning about the good qualities in the children. We are giving the good qualities once they are born, what we are making them. What we are making them a machine. Cultivation. And now what we have to do is we have to cultivate the good qualities, the good rituals, the good Veda knowledge and good Adhyatma knowledge. How we can do is during the time of pregnancy, the 9 months, if a lady start reading the books of Adhyatma, either it is a Quran, either it is a Bible or either it is a Gita, this cultivates the brain of the mind of the children. And few herbs, like example, Shashti Maase Buddhi. It is said in Veda, in the 6th month, the Buddhi is developed. I'm telling about the discrimination power of a Buddhi. Buddhi means where a children can discriminate about the right and the wrong. This has to develop during the time of pregnancy. Once a children is born, if you try to make modifications, you can make a certain level. But during the pregnancy, you can make your children's 100% as you want. As we have known in Mahabharata,
They have said the hundreds of children were born through the... Dr. Vikas, I request you to please conclude. Actually, this is a planned program. Wo Dr. Chandrasekhar, yes, please stop. Yeah. Senior log baithe hain wahan. थैंक यू वेरी मच डॉक्टर्स. नाउ आई वुड रिक्वेस्ट Dr. Professor Ramkrishan Shah ji, the UN representative, to continue our program. Thank you very much for putting your valuable thoughts, Dr. from Sandhya Group and all others. But we are unfortunately time constrained, so we have to continue with our program. Thank you, and I would like to get. Dr. Ramkrishna Shah ji, professor, who has taken out like a precious time for from Chicago, like particularly to address the nation on this auspicious day. Thank you. Thank you. Now over to Ramkrishna ji. Namaskar. Aaj ek bahut badi khushi ka din hai, jo hum log 74 वर्ष पहले की बात याद करते हैं, जिस समय हमारा भारत जो है सो अंग्रेज से आज़ादी पाया था. तो आज हम यूनाइटेड नेशन के तरफ से सभी भारतवासियों को इस स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में हार्दिक शुभकामना देना चाहता हूं. और साथ ही हमारे ऑनरेबल गेस्ट जो हैं कॉन्सल जनरल राजकुमार जी, काउंसल जनरल ऑफ मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया, डॉक्टर चंद्र केतु आयुष डायरेक्टर, डॉक्टर दिनेश कटोच आयुष एडवाइजर, प्रोफेसर जी एस टोमर प्रेसिडेंट भाम, प्रोफेसर यूएस निगम प्रेसिडेंट नापार, डॉक्टर विजय कुशवाहा सीओ आयुर्वेदा, एंड डॉक्टर विनीता शर्मा डिप्टी चेयर कम्प्लीमेंट्री हेल्थ केयर, डॉक्टर नवीन जोशी फाउंडर एडिटर आयुष दर्पण, मिस अलोकिता धर अलोकिता डांस सेंटर कलकत्ता, एंड डॉक्टर भारा प्रसाद वॉइस प्रेसिडेंट ग्लोबल यूनानी मेडिसिन एंड रिसर्च फाउंडेशन, डॉक्टर चलाका सिंघा डायरेक्टर एंड सोशल वर्कर, डॉक्टर सूर्य बहादुर कार्की नेपाल योग एंड नेचर क्योर डायरेक्टर, एंड बहुत बहुत हम आप प्रणाम करना चाहते हैं स्वामी गुरु श्री कुमार जी को, जो जिन्होंने बहुत अच्छा हम लोगों के साथ हम लोगों का उपदेश दिए. तो हम अब थोड़ा सा सब्जेक्ट पे जाते हैं. हम लोग जब भी ट्रेनिंग ट्रेनिंग ट्रेनिंग, हमारा दिमाग जो है ट्रेनिंग से भरा पड़ा है. जहां भी मेडिसिन आयुर्वेद बोलते हैं, आज का दिन है हम लोगों का स्वतंत्रता दिवस मनाने का दिन. इस दिन में तो हम लोग स्वतंत्रता के बारे में बात करेंगे तो अच्छा रहेगा. जब भी हम लोग जो है क्लास की बात करेंगे तो आज के दिन तो सेलिब्रेशन का दिन है, आज के दिन तो उत्सव का दिन है, आज के दिन तो पर्व का दिन है, आज का दिन तो बहुत बड़ा त्योहार है. तो इसीलिए अभी कई हम हमारे पूर्व वक्ता जी बोल रहे थे कि आत्मनिर्भर भारत एक आत्मनिर्भर देश है. वो अपने छिमेकी को सबको, जो अपने पड़ोसी मुल्क है सभी को हेल्प करता है. उन्होंने अमेरिका तक को हेल्प किया है मेडिसिन देके. तो कैसे हम लोग कहेंगे भारत आत्मनिर्भर नहीं है. हम लोग सिनेमा देखते हैं या हम लोग कोई मूवी देखते हैं तो हम लोग हीरो हीरोइन को देखते हैं, लेकिन उसके पीछे जो है कैमरामैन डायरेक्टर उन लोगों को हम लोग नहीं देखते हैं. तो भारत जो उस तरह का टेक्निकल कंट्री है, जो आईटी संसार में हर कंट्री में यदि जाए तो आईटी का आदमी भारत का ही है. तो भारत कैसे आत्मनिर्भर नहीं हुआ. दूसरी बात,
हम लोगों का एग्रीकल्चर, यदि भारत का एग्रीकल्चर कहा जाए तो हम एग्रीकल्चरिस्ट भी हैं। भारत का एग्रीकल्चर वर्ल्ड का नंबर वन एग्रीकल्चर है, शायद दूसरा तीसरा नंबर वन में आता है हमारा भारत। तो इसलिए जो है, दूसरी बात यह है कि अल्टरनेटिव मेडिसिन, आयुर्वेदिक, ये सभी में भारत आत्मनिर्भर है। हम लोग 75 वर्ष पहले की बात नहीं सोचना चाहिए, अभी की बात देखें तो आज कौन सा कंट्री नहीं है जिसे भारत हेल्प नहीं किया है, आज कौन सा देश है जहां पर भारत का टेक्नोलॉजी नहीं है, आज कौन सा देश है जहां पर भारत का जो है यूथ प्रोग्राम का चर्चा नहीं हो रहा है, आज कौन सा देश है जहां पर भारत की साइंस के बारे में बात नहीं हो रहा है, आज कौन सा देश है जो भारत के भारत के कल्चर के बारे में नहीं बात हो रहा है। आज कल्चर देखिए, भारत का कल्चर कितना अच्छा है, अपने माँ बाप भाई बहन के साथ बैठते हैं, ये बहुत अच्छा कल्चर, जो भारत जैसा कल्चर आज अमेरिका, जापान, हम बहुत सारे कंट्री में जाएं, बाप अलग बेटा अलग कोई मतलब नहीं है माँ बाप से, लेकिन वो कल्चर जो है, जो ज्वाइंट फैमिली वाला कल्चर, वो तो भारत में है। हम लोग उस कंट्री के लोग हैं जिस देश में जो है एक ज्ञान दिया जाता है, भारत तो संसार को गाइड कर रहा है, तो कैसे हम लोग कहेंगे हम लोग बात में निर्भर नहीं है, चाहे कोरोना वायरस हो या कोरोना वायरस नहीं हो, उससे हम लोग कोई मतलब नहीं है, शेर हमेशा शेर ही होता है। इसलिए भारत भारत है, इसलिए हम अमेरिका से हैं और हमें गर्व है भारत पर। मेरा बोर्न कंट्री नेपाल है, लेकिन हमें गर्व है भारत पर, क्योंकि भारत एक संसार का एक गाइड करने वाले मुल्क है। भारत एक संसार के साथ कंधा में कंधा, बड़े बड़े देश जैसे अमेरिका हुआ, रूस हुआ, बड़े बड़े देश के साथ कंधा से कंधा मिला के चल रहा है, आंख से आंख डाल के बात कर रहा है, तो कैसे हम लोग कहेंगे आत्मनिर्भर नहीं है। इसीलिए हम लोगों को सोचना चाहिए, हमारा देश महान है, भारत देश महान है, तो उस पर हम लोग जो है थोड़ा डिस्कस करते हैं तो अच्छा रहता। सब्जेक्ट तो हम लोग आयुर्वेदिक नेचुरोपैथी तो करते रहते हैं, तो हमारे बहुत खुशी लगा आज हमारे भाई नवीन जोशी जी हमें इस तरह का, और भिनीता जी इस तरह का हमें, डॉक्टर भिनीता इस तरह का हमें सौभाग्य प्रदान किया कि यूएन को भी इसमें रखा जाए, तो यूनाइटेड नेशन के प्रतिनिधि के तरफ से हम इसमें भाग ले पाए, और कुछ हम अपने सही गलत बोल दिए होंगे तो इस पर अन्यथा नहीं आप लोग लीजिएगा, क्योंकि हम लोग भारत को ऊपर से देख रहे हैं, अंदर से नहीं देख रहे हैं। जब अंदर से आप देखेंगे तो भारत एक आत्मनिर्भर देश है, ये वर्ल्ड के लिए एक स्ट्रॉन्ग कंट्री है। आज भारत किसी के नजर में हाथ नहीं फैलाया है, भारत सभी को हेल्प किया है, तो इसलिए हम लोग भारत को कमजोर नहीं, भारत को एक विशाल शक्तिशाली कंट्री समझे, और है भी। तो आज स्वतंत्रता दिवस एक बहुत बड़ा पर्व है, और इस पर्व पे अब हम ज्यादा क्या बोलेंगे, हमसे ज्यादा तो आप ही लोग जानते हैं, हम तो यूएसए के लोग हैं, हम पूरा कहानी, लेकिन हमारे देश में जब हम लोग महात्मा गांधी को, सुभाष चंद्र बोस को जब हम लोग याद करेंगे तो हम लोग जान लेंगे कि उसका मेहनत क्या था और हम लोग कितना किए थे, हम लोग कितना बलिदान करके ये हम लोग लाए हैं ये, तो ये बलिदान को हम लोग आगे बढ़ाएं, हर टेक्नोलॉजी को हम लोग आगे बढ़ाएं। जब अपना चीज को आप लोग, हम लोग आगे नहीं बढ़ाएंगे, अपने ही चीज को हम लोग नीचे दिखाएंगे, तो हम लोग कभी आगे नहीं बढ़ सकते हैं। हमें गर्व है भारत पर, हम एक यूनाइटेड स्टेट के यूएन रिप्रेजेंटेटिव है, लेकिन हम भारत पर गर्व करते हैं। जब भी हम यूनाइटेड नेशन में हम बोलते हैं तो पहला नंबर भारत से हम लोग लेते हैं कि कल्चर देखा जाए तो भारत का, आयुर्वेदिक देखा जाए तो भारत का। तो ये भारत जो है ना, कभी कभी क्या होता है, अपना घर जो है सो अपने घर में अपना वैल्यू नहीं होता है, लेकिन बाहर में देखा जाए तो भारत का कितना वैल्यू है। तो ये तरह की बात, और आज बहुत खुशी की बात है, और हम लोग बहुत फंक्शन नहीं कर पाए तो ये छोटा सा ही हम लोग किए, तो इसमें हम आज बहुत गौरवान्वित हैं और हम खुशी भी हैं। हम चाहेंगे कि इसी तरह हम लोग हर साल स्वतंत्रता दिवस खुल के मनावें, और आप लोग अभी ये प्रोग्राम हमारे डांसर अलोकिता जी बहुत दिन से कर रहे हैं कि सर ये प्रोग्राम हम लोग मनाया जाए, तो हम लोग जोशी जी, डॉक्टर जोशी, भिनीता जी, हम लोग सोचे कि इसको हम लोग जरूर क्यों ना हम लोग करेंगे, अपने से मनाएंगे कह के, तो हम लोग जो मनाए, तो ये अलोकिता जी बहुत बड़े डांसर है जो अभी आप लोग को डांस भी दिखलाएगी। तो ये जो है ये जो हमारे सोच जो है
सभी का सोच है, एक आदमी कुछ नहीं कर सकता है, टीम जो है हर देश को बढ़ा सकता है। इसलिए हमें आप लोगों पे गर्व है, सभी भारतीय पे गर्व है कि आप लोग उस देश के नागरिक है जो देश आत्मनिर्भर है, जो दूसरों को हेल्प करता है। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच, नमस्ते एंड थैंक यू डॉक्टर भारा, थैंक यू डॉक्टर नवीन जोशी एंड थैंक यू डॉक्टर विनीता शर्मा जी। Thank you so much, like for your honorable presence, Dr. Ramakrishna Shahji, for bringing in your thoughts, like on this great nation Independence Day, 74th Independence Day we are celebrating, and we are so honored with your presence. And I would now like a request Professor Uma Shankar Nigamji to be coming and giving his thoughts and blessings for the Independence Day. Thank you. आप सबको नमस्कार। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर अभी रामचंद्र जी का, रामकृष्ण जी का प्रवचन सुना, बहुत अच्छा लगा, और उन्हें भारत तो बड़ा गर्व है ये सुनकर भी बहुत अच्छा लगा। 15 अगस्त अर्थात आज हम स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं, जैसा कि विनीता जी ने कहा 74th स्वतंत्रता दिवस है ये, क्योंकि आज ही के दिन 15 अगस्त 1947 में देश को अंग्रेजों के अत्याचारों से आजादी मिली थी। स्वतंत्रता दिवस भारतीय नागरिकों के लिए विशेष महत्व रखता है। यह दिन हमें आजादी के लिए स्वतंत्रता सेनानियों द्वारा किए गए त्याग और बलिदान की याद दिलाता है। यह हमारे अंदर देशभक्ति की भावना के साथ देश के लिए कुछ कर दिखाने की भावना को भी उत्तेजित करता है। भारत दशकों से ब्रिटिश शासन के अधीन था, उस दौरान अंग्रेजों के अत्याचार समय के साथ बढ़ते चले जा रहे थे। बाल गंगाधर जी तिलक, शहीद भगत सिंह, महात्मा गांधी, सरोजिनी नायडू, रानी लक्ष्मीबाई और सुभाष चंद्र बोस जैसे स्वतंत्रता सेनानियों के नेतृत्व में भारत के नागरिकों ने एकजुट होकर अपनी आजादी के लिए संघर्ष किया। स्वतंत्रता सेनानियों के नेतृत्व द्वारा बहुत से आंदोलनों, स्वतंत्रता संग्रामों की शुरुआत की गई। इन आंदोलनों के कारण कई लोगों को अपने प्राणों की आहुति भी देनी पड़ी, तो कईयों को जेल जाना पड़ा। हालांकि फिर भी लोग ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ लड़ने की अपनी इस भावना को नहीं छोड़ा। स्वतंत्रता दिवस पर यह हमें उन बलिदानों की याद दिलाता है और हमारे देश के नागरिकों के लिए विशेष महत्व रखता है। यह हमें ऊंचे उड़ान भरने और स्वतंत्रता महसूस करने के बावजूद भी बुनियादी रहने के लिए भी प्रेरित करता है। भारत के लोग उन लोगों के आभारी हैं जिन्होंने अपने देश की आजादी में अपना योगदान दिया। स्वतंत्रता दिवस भारत में बहुत उत्साह के साथ मनाया जा रहा है और यह सभी भारतीय नागरिकों के लिए विशेष महत्व रखता है। इस दिन देश के विभिन्न स्थानों पर भारतीय ध्वज फहराया जाता है, जैसा कि आज माननीय प्रधानमंत्री जी ने लाल किले में ध्वज फहराया। इस अवसर पर कार्यालयों और हमारे स्कूल्स में, देश भर में, अन्य स्थानों में कई छोटे बड़े कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। इस दिन लोग ज्यादातर केसरिया, सफेद या हरे रंग या इन तीनों रंग के मेल से बने कपड़े पहनते हैं। हम देशवासियों को अपने देश से बहुत प्यार करते हैं और इसका हिस्सा होने पर हम गर्व महसूस करते हैं। स्वतंत्रता दिवस के आसपास पूरा देश देशभक्ति की भावना से भर जाता है। देश तथा देश के स्वतंत्रता सेनानियों के प्रति अपने प्यार और सम्मान को व्यक्त करने का एक शानदार दिन होता है। वास्तव में स्वतंत्रता की भावना का आनंद लेने तथा देशभक्ति की भावना को जीवित रखने के लिए इस दिन को पूरे उत्साह के साथ हम इस उत्सव को मना रहे हैं। आज संदेश दिया हमारे प्रधानमंत्री जी ने आत्मनिर्भर बनने का, और आत्मनिर्भर के संदर्भ में रामकृष्ण जी ने बहुत अच्छे अपने विचार रखे। हम निर्भर बने, चाहे वो चिकित्सा का क्षेत्र हो, चाहे साइंस का क्षेत्र हो,
चाहे रिसर्च का क्षेत्र हो, हम सब में आत्मनिर्भर बने। आप सब जानते हैं कि आज हमारे कृषि उत्पादन बहुत बढ़ गए हैं, हम आत्मनिर्भर हैं इस बारे में। और भी जो विषय हैं वो निश्चित है हम आगे बढ़ेंगे, और जो लोकल को वोकल एक नारा दिया है उसका पालन करेंगे। इसी शब्द इन्हीं शब्दों के साथ आप सबको पुनः स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर बहुत बहुत हार्दिक बधाई, नवीन जी को और विनीता जी को, रामकृष्ण जी को, तोमर जी को, जितने भी उपस्थित यहाँ हैं उन सबको पुनः हार्दिक बधाई, बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया प्रोफेसर निगम जी, योर थॉट्स आर वेरी वैल्यूएबल एंड वी रियली रिस्पेक्ट लाइक योर थॉट अबाउट क्रिएटिंग दिस दैट motto or the vision that's been created by our honorable Indian Prime Minister Narendra Modi ji about Atmanirbhar Bharat, which is independence of India, like, and on the Independence Day. So we value that thought and that practice that can be done across the globe. So we are sitting far off from the nation India, and we would try to fulfill what we can as Indian born Australian citizens. Thank you very much, and I would now like to invite Professor Girendra Singh Tomar ji, and like to call him like and address the nation like on this Independence Day. Thank you Professor Tomar. Om Sri Sita Nath Samarambham Ramanandade Madhyamam Ashmadacharya Paryantam Vande Sri Guru Paramparam. Prayag ki is vishw prasiddh pavan dhara se संपूर्ण विश्व में कोने कोने पर बैठे हुए भरतवंशियों और भारतवर्ष के पर सहृदयता रखने वाले हमारे सभी महर्षियों को मैं सादर नमन और प्रणाम करता हूं, और 74वें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक बधाई सब प्रसिद्ध करता हूं। अभी रामकृष्ण साहा साहब ने मेरा दिल जीत लिया है, उन्होंने बहुत ही उत्कृष्ट शब्दों में भारत की गरिमा का प्रतिपादन किया, उसका जो महिमा मंडन किया, उनके हृदय से निकले हुए उद्गारों को मैं प्रणाम करता हूं, नमन करता हूं। साथियों, विषय की बात तो लगातार चल रही है, हमारे जोशी जी ने ज्ञान गंगा बहा के रखी हुई है, और निरंतर हम लोग रामदास साहा जी के साथ में विषय की बात करते चले आ रहे हैं। आज इस पावन पर्व के अवसर पर मैंने चंद पंक्तियां लिखी हैं, उन पंक्तियों को आपके सामने कविता के रूप में प्रस्तुत करना चाहता हूं। साथियों, आज हमारे कॉन्सुलेट जनरल राजकुमार जी, हमारे चंद्रकेतु जी, और साथ साथ में हमारे जुड़े हुए सभी निगम साहब, नवीन जी, बारा प्रसाद जी, सबको मैं प्रणाम करता हूँ, और सबसे अधिक धन्यवाद देता हूँ वनिता शर्मा जी को कि जिन्होंने आज मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया की धरा से इस पावन पर्व को मनाने का जो निर्णय किया वो बधाई के पात्र हैं। मैं भारतवर्ष की गरिमा को चंद पंक्तियों में आपके सामने रख रहा हूं। मैं शांति का अमर पुजारी अतुल शक्ति से भरा हुआ हूं, मैं शांति का अमर पुजारी अतुल शक्ति से भरा हुआ हूँ, ऋषियों की पावन धरती पर माँ गंगा से सजा हुआ हूँ, जन्मी यहाँ सभ्यता पहले मत्स्य कूर्म का रूप धरा था, चरक सुश्रुत से ऋषि मुनियों ने जीवन का नव रूप रचा था, राम कृष्ण गौतम की लीला का साक्षी बन खड़ा हुआ हूँ, सीता अनुसुईया देवी की तपोशक्ति से जड़ा हुआ हूँ, मैं शांति का अमर पुजारी अतुल शक्ति से भरा हुआ हूँ, ऋषियों की पावन धरती पर माँ गंगा से सजा हुआ हूँ, अखिल धरा परिवार हमारा सभी सुखी निरोग सभी हों, सभी समुन्नत राग मुक्त हो, चित्त शांति से भरे सभी हो, विश्व शांति का प्रण लेकर अपने पथ पर खड़ा हुआ हूँ,
कभी झुकाना कभी झुकूंगा, सत्य धर्म पर अड़ा हुआ हूँ मैं, शांति का अमर पुजारी अतुल शक्ति से भरा हुआ हूँ, ऋषियों की पावन धरती पर मां गंगा से सजा हुआ हूँ। कोई मेरी सहज सरलता को कातरता नहीं समझना, दया भाव मानवता के प्रति कोई निर्बल नहीं समझना, युगों युगों से मैं जीवन का साक्षी बन कर खड़ा हुआ हूँ, कर्तव्यों के प्रति समर्पण भाव समेटे बड़ा हुआ हूँ मैं, शांति का अमर पुजारी अतुल शक्ति से भरा हुआ हूँ, ऋषियों की पावन धरती पर मां गंगा से सजा हुआ हूँ। हे अनेकता एक, यहाँ पर एक अनेकों बन जाते हैं, यूनिटी इन डाइवर्सिटी एंड डाइवर्सिटी यूनिटी। हे अनेकता एक, यहाँ पर एक अनेकों बन जाते हैं, वो पावस का पावन जल पाकर मरुथल भी यहाँ मुस्काते हैं, जड़ी बूटियों के अमृत को द्रोणागिरि पर उगा रहा हूँ, वो देव भूमि अनमोल संपदा अखिल विश्व पर लुटा रहा हूँ मैं, शांति का अमर पुजारी अतुल शक्ति से भरा हुआ हूँ, ऋषियों की पावन धरती पर मां गंगा से सजा हुआ हूँ। अंतिम है कि जिसके बारे में मैं प्रणाम करता हूँ, नमन करता हूँ वीर शहीदों को, और आज हमारे सिपाहियों को, हमारे देश के रक्षकों को, कि सीमा पर सन्नद प्रहरी में राष्ट्र धर्म का जज्बा देखो, सीमा पर सन्नद प्रहरी में राष्ट्र धर्म का जज्बा देखो, अमर तिरंगे की खातिर यूं देश धर्म पर मिटना सीखो, स्थित प्रज्ञ भाव लेकर मैं अभिचल यूं ही खड़ा हुआ हूँ, परम शांत निर्भीक भाव से लिए तिरंगा खड़ा हुआ हूँ मैं, शांति का अमर पुजारी अतुल शक्ति से भरा हुआ हूँ, ऋषियों की पावन धरती पर मां गंगा से सजा हुआ हूँ, ऋषियों की पावन धरती पर मां गंगा से सजा हुआ हूँ। भारत माता की जय, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, जय भारत, धन्यवाद, वंदे मातरम, वंदे मातरम, जय हिंद। प्रोफेसर निगम जी, आपके पेट्रियोटिक सॉन्ग, व्हेन वी हर्ड दैट, लाइक दैट जस्ट एनलिवेंड आवर हार्ट एंड द स्पिरिट लाइक टुवर्ड्स इंडिया एंड द पेट्रियोटिज्म दैट्स इन यू, लाइक दैट केम अप एंड शोड। थैंक यू सो मच, एंड वी लव्ड दैट। एंड नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट Pius, she's actually Dr. Chandraketu's daughter in Melbourne itself, and she's studying at the moment, but she just wanted to say thank you, and I just like will get her online now. Pius, I hand it over to you. Thank you very much. Thank you. Hello everyone, namaste. First of all, happy Independence Day. It's really a proud moment for every one of us to be celebrating 74th Independence Day of India. And I truly believe in independence, and I truly believe that India is a really rich, it's a really rich culture. If you talk about traditions, if you talk about food, if you talk about, you know, spirituality, India is really diverse. I've been living in Australia for 11 years now, and I have been the biggest promoter of India. I have many Australian friends, and I have many friends from different countries as well. And I feel like I'm the biggest promoter. I always promote India. There are many misconceptions. I have been asked from people if, you know, I have learned English, if, you know, coming to Australia, or, you know, do we still, you know, walk on animals and cows and elephants? So I believe in educating people. I believe in promoting India. I believe in what India stands for, its rich culture, its spirituality. In childhood, I remember all the time with my parents going to Rishikesh, Haridwar, and, you know, sitting across the river Ganga. And, you know,
I believe like India is really, really, you know, rich in all the cultures and basically if it's beauty as well, or if it's food or if it's anything. So I feel it's a very proud moment to be speaking in front of every, you know, such influential people today. And I've been a part of this. I thank everybody. And last message is always, you know, be proud of from where you are and being an Indian. And I guess people educate people and tell them how of what a good country you belong to. Even doesn't matter wherever you live across the globe, but it's really important to, you know, educate people and let them know what your culture and what your country stands for. Happy Independence Day. Jai Hind. Jai Hind. Jai Hind, Pius. That was a beautiful thought, and as pure as your name, like Pius. Thank you. You most welcome, and it's wonderful that yes, and I fully agree that we should always be proud from where we belong and where we were born, because we bring the values of that country and the culture. So yeah, you are very right, like, because we have a rich cultural heritage, whether it's yeah, food, it's medicine, which yeah, is Ayurveda, and then it's like a spirituality. So we are so pleased to have you here, and thank you, and likewise. Thank you. Thank you, Dr. Chandraketu ji. I hope you heard your daughter and saw your daughter just conveying this beautiful message across all the Indian diaspora, like in Australia and around the globe. Thank you very much. And I would like to now invite Dharmendra Dhare, who is the president of GHRS, which is a global Hindu Reform and Sustainability Association based in Melbourne, Australia. So I'm privileged to support the community through this association, because they are doing great noble and social activities in Melbourne and Australia. Even with the COVID, there was food supply to the needy, and there was a project run for the food delivery to the people who were aged or like needy. And then they are involved with a lot of other social activities, as well as like I feel privileged to be a part of their program, which is the program called Balanced Living, where we are offering a free like service and consultations to the people who are going through this suffering that's being caused due to this global crisis. So any kind of like mental, physical issues or anything like that, they can contact through GHRS website or Vibe Ayurveda platform, even on the Facebook or wherever like you want to contact, you can contact us directly. And just register yourself be a part of that program, and give us an opportunity to support you with our traditional Indian legacy, which is Ayurveda. And this is what we practice, and we support like by providing some holistic counseling through GHRS. And it's a great like not-for-profit organization, and they do a lot of activities relative to health, spirituality, and any kind of like social causes. Thank you very much. And I would like to now invite the president, Dharmendra Dhare, from GHRS Association, to share his thoughts on this auspicious day. Namaste, everyone. I'm Dharmendra Dhare. I'm the chairperson for GHRS, which stands for Global Hindu Association for Reforms and Sustainable Society. So I'd like to congratulate everyone and
wish everyone for the 74th Independence Day of India. And and also in particular, like to thank Dr. Naveen Joshi and Dr. Vinita Sharma for giving us the opportunity and this platform to pass on the message of our Honorable Prime Minister as well as our Ghar's motto and mission. Okay, as Dr. Vanita Ji has mentioned that Ghar's is a not-for-profit organization which actually endeavors to build a trustworthy organization by developing long-term interdependent relationship with every member, subscriber or business. So in short, basically, we are inspired by our Honorable Prime Minister regarding the Atmanirbhar mission that he has envisioned for our beloved country, India. So in short, we are inspired by that vision and we are motivated to actually provide global, to form global societies and to form and help and support, unite all affiliated organizations with the right sets of values globally so that we all can practice our values, knowledge, beliefs, and reform our cultural practices so that all the modern societies and future generations are benefited by this. So we emphasize and we encourage our members to practice, live, breathe, practice and promote Vedic philosophies and values like the Sanatana Dharma, which is the Vasudev Kutumbakam. And then we encourage everyone to be a Karma Yogi so that we are self-driven and selfless. We also encourage everyone to keep patience and have Vishwas, have trust, respect, and always walk on the path of truth. Spread the message for happiness and peace. So our main strategy is to, for enforcing our strategy, we require an integrated set of choices and strong commitment to participate across all levels. So we aim to channelize and synergize all our positive energies and resources in developing those interdependencies amongst our society and cater to our goals through a very holistic platform. And at the same time, you basically channelize all the energy in the same Vedic values and make it very sustainable. Every project that we do, we aim to do it sustainable and Atmanirbhar. In this case, it's not basically self, but it is actually creating interdependencies among similar set of values. That's what we are trying to do. And we have, as Dr. Vanita Ji has mentioned, that we have commissioned a project called Balance Living. So all we are trying to do is promote Ayurveda, our knowledge of our ancient knowledge of Ayurveda into the society globally, and not only to the Indian diaspora, but everyone across the world. So that's what we like to promote. And we can't thank enough Dr. Vanita Sharma because she has donated her valuable time to attend to all the participants. And she has got some wonderful feedbacks, which are available on our website. And so it's promoting not only Ayurveda, but also promoting our lifestyle and values of Vasudev Kutumbakam and Ayurveda. So on the one hand, we are trying to also promote reforms and not random. We like to promote the reforms through not taking scattered decisions. We also like to promote reforms through systematic plan and integrated, interconnected, futuristic process so that we are able to take the values and the projects to a logical conclusion. So that's what we are trying to do at GHARS. So
balanced living is one of the project where we are trying to promote the Ayurveda and the lifestyle, Ayurvedic lifestyle. There is a Shishu Mandir, which we are trying to promote and pass on the values to our future generations through our education, through our beliefs and practices, cultural practices. And then there is another project that's coming up, which we are looking at farming, and we are promoting organic farming and hydroponic farming. And going on, so to make Bharat Atmanirbhar, we are also working on e-commerce business projects, so that everyone with a similar set of values, we are all connected, united, we are linked, and we are Atmanirbhar in a way, so that we are able to promote our set of values and we are able to strongly deliver what our Honorable Prime Minister is promoting and he envisions our India to be. We take pride, immense pride, in delivering on his message, and we aim to get all the energies, similar energies, united and deliver the message of Atmanirbhar Bharat. Jai Hind. Thank you again, and thank you all the participants for this forum. We look forward to join up and connect with you at some stage and in our project, through our projects or through our connections with Dr. Vinita ji and Dr. Naveen Joshi ji. So we look forward for doing some projects and pass on the message globally. Thank you. Jai Hind. Jai Hind, Jai Hind, Dharmendra ji, that was a pleasure to have you, and keep doing the great work for benefiting the community, especially in these tough times, and the times we are going with a crisis throughout the globe. It's a message that should reach the whole globe, not only just in Australia or India, to do as much possible, whatever anyone can contribute, whichever way you can do things, by just sitting at home and connect with the organizations or with the people, and try to keep doing the great work to support each other in these times. And GERS is doing absolutely exceptional work, keeping the community binded. So we thank you for that, and all thank the you. Team of GERS, Moti Visaji and Yogesh, Damanji, Ashish ji. There is a lot of people that I have known through yourself, and I thank you very much for your time today and your patriotic thoughts to create this Atmanirbhar independent Bharat. Thank you very much. And now I would like to invite Dr. Vara Prasad ABMK, who is a medical nutritionist and a scientist and a doctorate in nature science and medicine PhD from London, UK. And he is based in Hyderabad and works at Healthy Life International Research Institute of Medical Nutrition and Healthy Life International Research Institute of Medical Nutrition and former director at Indian School of IAS. So he's got a lot to offer to the nation, working for the government of India and even working as a practitioner, as a healer. So we would like to thank you, Dr. Vara Prasad, for coming. And please, I hand it over to you now, Dr. Vara Prasad from Hyderabad. Thank you very much, Dr. Vanita Sharma ji. And today is the 74th India's Independence Day.
Thank you very much for inviting me here. Honorable Mr. Rajkumar ji, Dr. Chandraketu, Dr. Ramakrishna, Dr. Dinesh Katoch, Professor Tomar, Professor Nigam, Professor Vijay, Professor Navin Joshi, Srimati Anita Alokita Dhar, and other respected dignitaries. Today is the 74th India's independence. Let us salute the freedom fighters who sacrificed their lives to get the India's independence. So by remembering the maker of the Indian Constitution, Dr. B.R. Ambedkar, father of Indian nation, Gandhiji, first Prime Minister of India, Jawaharlal Nehru, and uniting this India from 564 princely states to right India today, Sardar Vallabhbhai Patel, and who sacrificed their lives in the youngest age, like Sardar Bhagat Singh, Chandrasekhar Azad. Let us salute all the people, because your sacrifice actually gave a lot of freedom to us. Today, for the last 73 years, we are living happily because of your sacrifice. If we think about our preamble, based on the Indian Constitution, we the people of India, having solemnly resolved to constitute India into sovereign, socialist, secular, democratic republic. No doubt, let us say, all these things are going on. But come to the recent time, our belief systems based on maybe the religion, maybe the based on the caste system, maybe based on the region discrimination, some type of disturbance are going on. Of course, lot of freedom given in the Indian Constitution, but this type of disturbance is going on. Justice, social, economic, and political, these things are mentioned in the preamble of Indian Constitution, but the justice is not equally distributed to the poor man and the rich man. So let us remember all these things for protecting our India's sovereignty in front of the world. Equality of status and the opportunity, and to promote among them all. Here, the equality also we are not getting for almost all the people. So that's why, of course, for the last 73 years, we reached to the best place. No doubt, let us say, that is true. But apart from that one, little bit of disparity is going on here and there. So in that way, fraternity, assuring that the dignity of the individual, yes, it is going on everywhere. So that's why, in this way, whatever things are mentioned in the preamble of the Indian Constitution, okay, we are trying and we are following the same things, but here and there, some type of disparity is going on. And the below poverty line for the last 73 years also going on. Nearly 35 to 40 crores of the people are living below poverty line. So let us highlight these people. The main primary sector in India is agriculture, but the gradually the technology is increasing, but come to the agriculture part is decreasing. So that's why the people are feeling a little bit of difficulty with the basic needs. So that's why let us highlight such type of programs as a India's Independence Day. So this freedom fighters, let us say, gave a lot of stamina to us to they make complete how to live the Indian Constitution also. But implementation part is somewhat going on here and there because of some other disturbances. So that's why we need to uplift the agriculture. We need to curb the corruption. And no doubt, let us say, for the science and technology part, we reach to the best place. So these things are going on, and come to the social disparity and economical equality is going on still. That's why coming decade, we are planning to implement the each and everything. So in that way, we are planning to increase our stamina, and we want to stand in front of the international thing. Come to the recent COVID-19, no doubt for the first 3 months, India's stamina very, very high. But recently for the last 45 days, if we observe, the cases are increasing. So why? Because here it is, immunity is the only thing. Based on that one, we can protect ourselves from the threats of this coronavirus. But lack of this agriculture input is actually decreasing the stamina. The people are not at all getting, let us say, sufficient amount of food means. How can they improve the immune system? So that's why the governments must focus on even agriculture also. So this type of things, let us say, we want to uplift. Anyway, we are saluting the freedom fighters. You gave the freedom for us now. But here and there, we committed a little bit of mistakes for the last 73 years. And we are
respecting you, we are saluting you, and definitely, okay, your aims and aspirations will continue in the future. Thank you very much. Jai Hind. Thank you so much, Dr. Varaprasad. That's actually, I agree with you that we really need to focus building the immunity and the resistance, like in these days, because of the eating habits and the lifestyle of the people, which has changed and caused all these calamities across a globe. So we all are suffering because even if we look at it, it's not only COVID, it's floods, it's all these fires, bushfires in Australia, and then there is plane crashes, and so much happened. 2020 has been a very, very challenging year, and for the world race and economy and mankind, it has affected on the health and the wealth aspect. So I thank you very much for you to take out time and convey the message among the nationals across the globe. Thank you very much. And now I would like to invite our respected Dr. Vijay Kushwahaji, who is the CEO and the founder of Ayurvita and our supporter for the program today. So I would like to request Dr. Vijay Kushwahaji to share his thoughts on this auspicious day. Good morning. Namaste. I asked Vanita whether I should continue in Hindi or English. So she has ordered me to speak in English. I will. Whatever you are comfortable in, that's okay. Like you can say a mix of Hindi and English, no problems. Thank you. Hindi hai vatan, Hindi hai na, Hindi hai vatan, Hindi Hindustan hamara na. So okay. Swatantra Divas ki sabhi logon ko. सभी भारतीयों को पूरे विश्व में जहां भी हैं बहुत सारी उसकी शुभकामनाएं और बधाई और आदरणीय परम वंदनीय स्वामी जी कुमार स्वामी जी डॉक्टर चंद्रकेत जी हमारे जो काउंसलेट जनरल हैं और डॉक्टर नवीन जोशी डॉक्टर वनीता गर्ज के जो पदाधिकारी लोग हैं सभी लोगों को मैं भारत भूमि से आज का जो हमारा स्वतंत्रता दिवस है एक स्पेशल प्रणाम और नमस्ते मैं आपको आप सभी लोगों को भेज रहा हूं और डॉक्टर नवीन जोशी और वनीता को मैं मुबारकबाद देना चाहता हूं जो इतना अच्छा इनिशिएटिव आज के दिन लिया है आप सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई और धन्यवाद डॉक्टर रामकृष्ण जी आपने तो मतलब हमारे दिल को छू लिया जो आपका मैसेज था आपका जो संदेश था और जैसे हम सभी लोगों को याद होगा कि जब विवेकानंद जी अमेरिका गए और या जो उनकी फिलॉसफी थी तो वो कहते थे स्वधर्म परधर्म आदर स्वधर्म स्वाभिमान वो धर्म के को लेकर के उनका उनकी जो पंक्तियां थी ये मैं भी मानता हूं कि सेल्फ प्राइड से ही व्यक्ति जो है वो जब तक सेल्फ प्राइड नहीं होगा जब तक हम अपने अस्तित्व को अपनी पहचान को नहीं ऊंचा समझेंगे या ऊंचा मानेंगे या बड़ा मानेंगे जब तक हम बड़ा नहीं बन सकते और मुझे बहुत खुशी हुई डॉक्टर साहब आपने जो इतना मतलब ओजस्वी मैं डॉक्टर रामकृष्ण जी की बात कर रहा हूँ और ऐसे ही जो आपका जो एटीट्यूड है ऐसे ही एटीट्यूड की जरूरत है
उसी से भारत बड़ा बन सकेगा और इसका जो साक्षात परिणाम हम कह सकते हैं, रिजल्ट जिसको हम कह सकते हैं, वो हम लोगों को दिख रहा है। हमको एक ऐसा आत्मस्वाभिमानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के रूप में मिला, जिन्होंने भारत को लेकर के जो एक इमेज थी, जो एक पहचान थी, उसको पूरी तरह से उन्होंने बदल दिया। और मेरे जीवन का अनुभव मैं बताता हूं आपको कि जब हम 1992 में पहली बार हम विदेश एक विदेश गए, मतलब हॉलैंड जब हम उतरे थे, तो मुझे याद है कि हम लोग एयरपोर्ट पे 4 से 5 घंटे के लिए रोक दिए गए थे, जब तक कि हमारा स्पॉन्सर आए और हमारी जो है ना वो पहचान परेड करी कि हाँ लाइक यू नो द यूनिवर्सिटी पर्सन। उस समय हम लोग लगभग 15-20 वैद्य थे जो महर्षि आयुर्वेद के लिए काम करने के लिए हॉलैंड गए हुए थे। तो जब तक यूनिवर्सिटी का बंदा रिप्रेजेंटेटिव एयरपोर्ट पे पहुंचा और सबको पहचान की सबकी, और उसके बाद जो है सब लोगों को जो है हमको बाहर जाने दिया गया। तो उस समय का भी विश्व था, उस समय की भी दुनिया थी हिंदुस्तानी को देखने की। और आज विश्वास करिए कि पिछले 6 सालों में मैं जितनी बार भी, चाहे वो नीदरलैंड्स रहा हो या चाहे अमेरिका रहा हो, मुझे लगता नहीं है कि 3 से 4 मिनट से ज्यादा इमिग्रेशन क्लियरेंस में लगा है। और एक अनुभव, मैं सिर्फ ये जो पॉजिटिव सोचने से या सेल्फ प्राइड जब आदमी लेके आता है, और वो नेशन के लिए है ना, नेशन में भी सेल्फ प्राइड होना चाहिए। देखिए हर घर में भी ना, कितना भी अमीर घर हो, अमीर के घर में भी कभी हो सकता है कि नमक नहीं होगा, कभी हल्दी नहीं होगी, कभी मसाले कम हो गए होंगे ना, तो कुछ ना कुछ कमी रहती है, ठीक है। लेकिन कमियों के पीछे पड़ेंगे तो कुछ नहीं हो सकेगा। हमारी जो इतनी रिच हमारी जो हेरिटेज रही है, हमारा जो कल्चर रहा है, हमारा वैदिक नॉलेज रहा है, ज्ञान के बारे में हम लोग विश्वगुरु रहे हैं और उसकी तरफ हम फिर अग्रसर हो रहे हैं, तो ये तो अच्छा ही हुई। और उसको और अच्छा करने के लिए और फिर से स्पेशली जो हमारे भाई बहन जो विदेशों में हैं, वो जो हमारे इस कार्यक्रम को देख रहे हैं या हमारे मैसेज को सुन रहे हैं, क्योंकि मैं लगभग आप समझिए कि 92 वॉज माई, जैसे मैंने आपको पहली अपनी विदेश यात्रा का अनुभव बताया था, उसके बाद कम से कम 20-25 देशों में मैं लगातार घूमता हूं और मैंने बहुत परिवर्तन देखा है। और घर के बारे में लास्ट प्रोग्राम में भी मुझे पता चला, ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। और अगर हम और भी जो आज हमारा जो प्राइड है जिसकी डॉक्टर रामकृष्ण बात कर रहे थे, अगर हम उसको और बढ़िया करना चाहते हैं और उसको और मजबूत करना चाहते हैं और आगे बढ़ाते रहना चाहते हैं, तो कुछ चीजें हैं, मतलब ये कुछ जो मेरा अपना 2 मिनट में इसको हम खत्म करेंगे, क्योंकि बहुत ही मेरा एक बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म अनीता जी ने और नवीन जी ने मिलकर दिया है कि देखिए, मतलब मैं ये जो लोग विदेशों में रह रहे हैं, मैं सभी लोगों से जो पेरेंट्स हैं जिनके बच्चे हैं, मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि कोशिश करें कि बच्चों को हिंदी क्लासेस में डालें, जब मौका लगे हम उनको मंदिर लेके जाएं, और जो हमारे जो हम अपने संस्कारों को और अपने सभ्यता को जो हम भूलते जा रहे हैं, तो इसलिए भूलते जा रहे हैं, बेचारा बच्चा जो है ना वो, उसको कुछ पता ही नहीं होता। हम ना उसको मंदिर ले जाते हैं, ना गुरुद्वारे ले जाते हैं, ना अपनी हिंदी की फिल्में दिखाते हैं। हिंदी फिल्में सब लोग पसंद करते हैं, कम से कम अगर हिंदुस्तानी फिल्म भी दिखाते रहोगे तो बच्चा धीरे धीरे हिंदी सीख जाएगा। और कोशिश करें मतलब कि बच्चों के साथ में अगर आप हिंदी में बात करते हैं, तो भाषा जो होती है ना, तो वो जो है वो वही वो शुरुआत होती है। तो कोशिश करें कि बच्चों को हिंदी सिखाएं। लोग बड़े प्राइड के साथ, जो हमारे NRI मित्र होते हैं, बहुत बार उनको बड़ा अच्छा लगता है कि मतलब उनको बच्चे को हिंदी नहीं आता, तो वो बड़ा प्राइड समझते हैं कि बच्चों को हिंदी नहीं आता है, तो वह उसकी कमी समझें, है ना। तो हिंदी सिखाना है, मंदिरों में लेके जाएं, प्लस जो हमारे जितने भी हमारे पहले जो संस्कार थे, आज कोरोना की बात हो रही है, किसी चीज की बात हो रही है, और कोरोना ने तो मतलब समझिए कि पूरी दुनिया को हिला के रख दिया। और अगर हम ये आयुर्वेदिक प्लेटफॉर्म है, हम आयुर्वेद की बात करें, तो आयुर्वेद तो वैसे भी पूरे दुनिया में डिमांड में था ही योग के पीछे पीछे, लेकिन अब तो आयुर्वेद को भी बहुत आगे लाया है। और जो आयुर्वेदिक कम्युनिटी के लोग या हमारे जो वैद्य मित्र और सारे लोग जो आयुष दर्पण के थ्रू सुन रहे हैं, दोस्तों देयर इज अ गुड, एक बहुत ही अच्छा समाचार है। अमेजॉन अभी तक आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स को ना सप्लीमेंट के रूप में बेच रहा था, और ये पिछले 2-3 दिन की डेवलपमेंट है
कि Amazon is now, Amazon has announced that they will promote Ayurveda. तो ये सोचिए कि एक बिजनेस के हिसाब से, क्योंकि जब कमर्शियल डिमांड आएगी तो डेफिनेटली जिस चीज की कमर्शियल वैल्यू आ गई, कमर्शियल डिमांड आ गई, तो उस चीज को अब कोई रुका नहीं सकेगा. तो जो आत्मनिर्भर भारत की बात हो रही है, या जब हम आयुर्वेद के परिप्रेक्ष्य में जो हम आज चर्चा कर रहे हैं, आयुर्वेद से आयुर्वेद को लेकर के जो हम आत्मनिर्भरता की बात कर रहे हैं, तो देखिए पिछले 6 सालों में लगभग जब से बीजेपी गवर्नमेंट आई है, आयुष मिनिस्ट्री बनी, आयुष मिनिस्ट्री ने काफी सारे पॉजिटिव इनिशिएटिव दिए, ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेदा बना, काफी कुछ चीजें हो रही हैं. तो देखिए प्लेटफॉर्म जो है हम लोगों के पास बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, बहुत बड़ी डिमांड है. अब ये है कि हम जो आयुर्वेद के लोग हैं, जो आयुर्वेद के जो प्रोफेसर हैं, जो मतलब उन्होंने भी बच्चों में ना आपको आयुर्वेद डालना है, बीज बोना है. हमारी जो आयुर्वेदिक फैकल्टी है वो खुद ही बेचारी इतनी वो डिमोरलाइज होती है कि वो अपना सारा लाइफ का फ्रस्ट्रेशन जो है ना बच्चों पे डाल देती है. तो वी नीड प्रोफेसर लाइक डॉक्टर रामकृष्णा, जो कि आयुर्वेद के बारे में मतलब यू नो लाइक हमको दिखाना है, बच्चों को दिखाना है कि बेटा आयुर्वेद पूरी दुनिया मांग रही है. आप आयुर्वेद पढ़ो, आयुर्वेद सिर्फ डिग्री लेके आप एलोपैथी प्रैक्टिस करने के लिए नहीं आओ. और मुझे खुशी है कि मैं महाराष्ट्र से हूँ, वैसे तो मूलतः मैं उत्तर प्रदेश का हूँ, लेकिन हम यहाँ पे ही मुंबई में रहे, यहीं पढ़ाई लिखाई हुई. तो और शुरू से ही आप बिलीव करिए कि मेरी प्रैक्टिस में मैंने कभी ड्रेसिंग भी नहीं किया, शुद्ध आयुर्वेद की प्रैक्टिस करता हूँ. क्योंकि मेरा जो एजुकेशन है वो मित्तल आयुर्वेदिक कॉलेज से हुआ है, जहाँ पे हमारे सिलेबस के एलोपैथिक सब्जेक्ट्स भी नहीं पढ़ाए जाते हैं. क्योंकि हमारे जो श्रीराम जी गुरु जी थे, वैद्य श्रीराम शर्मा जी, वो कहते थे कि विलायती जितनी चीजें होती हैं ना सब अट्रैक्टिव होती हैं, चाहे वो विलायती मैम हो, विलायती कपड़े हो, विलायती भाषा हो, या वो इंडियंस को अट्रैक्ट करती है. मैम लोग जो होती है ना, विलायती मैम जो है, गोरी चमड़ी, गोरा गोरी भाषा, सब कुछ अट्रैक्ट करती है. तो हमारे को वो पढ़ाया ही नहीं जाता था. मतलब हमारे यहाँ ऐसा है कि अगर मेरी प्रैक्टिस में भी मैं आपको बता रहा हूँ कि 102 बुखार हो तो भी लोग कहेंगे कि नहीं भाई जी आपकी हमको आप अपनी दवाइयां ही दो. तो बहुत कुछ खड़ा हो चुका है भारत, जैसे हम कह मतलब डॉक्टर साहब ने भी कहा कि आत्मनिर्भर है, लेकिन हमको और उसको और मजबूत बनाना है. और वनीता आप काफ़ी सोशली जुड़ी हुई हैं, और एटलीस्ट ऑस्ट्रेलिया में आपका बहुत बड़ा नेटवर्क भी है, और कोरोना ने ये ऑनलाइन कल्चर भी ला दिया. तो देखो शिक्षा के माध्यम से ही जो भी रिवोल्यूशन, गांधी जी ने खुद कहा था कि यू नो लाइक एजुकेशन इज द बेस्ट टूल टू ब्रिंग चेंज इन सोसाइटी, इन एनी सोसाइटी. तो डॉक्टर साहब, डॉक्टर नवीन जी, आप बहुत जोर शोर से भाई, मैं सचमुच में आपको सैल्यूट करता हूँ, और परमात्मा से, भगवान धन्वंतरी से प्रार्थना करता हूँ कि वो आपको स्वास्थ्य और आपको और एनर्जी दें, जिस तरह से आप आयुर्वेदिक कम्युनिटी को एजुकेट करने के लिए, बच्चों को एजुकेट करने के लिए इतने सारे आप सीरीज ऑफ लेक्चर्स वगैरह करते रहते हैं. एक पैरेलली आप जनरल पब्लिक के लिए भी, जिसमें हम लोग जो आयुर्वेद के जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, दिनचर्या है, ऋतुचर्या है, उसी तरह से अलग अलग व्याधियों पे सामान्य लोगों के लिए, हम वात पित्त की भाषा में बात नहीं करें क्योंकि लोगों को वो कुछ समझ में नहीं आएगा, हम सामान्य भाषा में रोगों के हिसाब से भी कि वो क्या पथ्य अपथ्य कर सकते हैं, कुछ योग का कॉम्बिनेशन, कौन से साधारण योगासन कर सकते हैं. तो इस तरह से हम लोग को सामान्य लोगों के लिए, जनरल पब्लिक के लिए भी कुछ इस तरह के ऑनलाइन कोर्सेस या ऑनलाइन इस तरह का हम लोग को एजुकेशन जो है लोगों को लाना है. और अब तो पहले जब पथ्य बताते थे हम लोग तो हंसते थे लोग, लेकिन अब तो अच्छे से अच्छे डॉक्टर्स भी जो है डाइटिशियन अपने साथ रखते हैं, तो हमारी जो पथ्य पथ्य का जो जो हमारी प्रामाणिकता थी वो भी प्रमाणित हो चुकी है. तो लेटेस्ट ऑन दिस, ये जो है आज का जो ये शुभ दिन है और इतना बढ़िया आयोजन हुआ है, तो हम सभी लोग मिल करके जो है, हम लोग ऑलरेडी हम सभी एक साथ मिल करके काम कर ही रहे हैं, उसको और बहुत अच्छी तरीके से और कंबाइन करके हम लोग अपने सबके, जैसे मैंने मेरे थॉट शेयर किए, हो सकता है उसमें कहीं मैं लेफ्ट राइट भी हूँ, मुझे करेक्ट कर सकते हैं. हम लोग सभी लोग समाज में रहेंगे और हम लोग लोगों के बीच में जाएं, मैं आयुर्वेदिक कम्युनिटी की बात कर रहा हूँ कि प्रैक्टिस के अलावा भी हम लोग लोगों के बीच में जाएं, फ्री कैंप्स करें, फ्री टॉक्स करें, क्योंकि जब लोगों में ज्ञान आएगा, जागरूकता आएगी, तभी मतलब जो है वो उसको मानेंगे भी, है ना. जैसे मैंने कहा कि अगर 103 या 102 बुखार है तो मेरा जो पेशेंट है, जो गुजराती मारवाड़ी जो हमारे पेशेंट्स होते हैं, तो वो कहेंगे कि उनको इतना विश्वास है कि अगर हमने महासुदर्शन दिया या हमारे जो कोई भी योग दिए हमने,
हमने गोदंती बसमती जो भी दिया उससे भी बुखार कम हो जाएगा, क्योंकि हमने पहले उनको पता होता है कि ऐसी कंडीशंस को हमने हैंडल किया हुआ है। तो हम लोगों को देखिए, चिकित्सक को क्या करना होता है, चिकित्सक कुछ नहीं करता, चिकित्सक रोगी का रोग इतिहास लेकर के, उसकी सारी रिपोर्ट्स दे करके, उस पेशेंट का जो सॉफ्टवेयर है जो नेगेटिव हो चुका है, जिसको एलोपैथिक डॉक्टर ने बोला कि भैया अब तेरा कुछ होगा नहीं, तो बड़ा सीरियस है, तेरे को इतने लाख खर्चे करने पड़ेंगे, इतनी सर्जरी करानी पड़ेगी, ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा, तो वो जो सॉफ्टवेयर में जो उसके वायरस घूम गया घुस गया नेगेटिविटी का, वो हम लोगों को पॉजिटिविटी में कन्वर्ट करना है। और वो हम अपने अपने जो हमारी जो हमारा जो काउंसलिंग होता है, जो हम पेशेंट के साथ बातचीत करते हैं, जो उसको आश्वासन देते हैं, तो हम अपने अपने अपनी पॉजिटिविटी, अपने कॉन्फिडेंस को, पहले वैद्य को कॉन्फिडेंस में आना है और उस कॉन्फिडेंस को रोगी को बताना है। हमारी बॉडी लैंग्वेज ऐसी होनी चाहिए पेशेंट को लगे कि अरे डॉक्टर तो इतना कॉन्फिडेंस है तो मुझे तुरंत ठीक कर देंगे। तो इस तरह की जो है ना, मतलब हम लोगों को डॉक्टर साहब नवीन भाई, इस तरह के ना कुछ, मतलब जो हमारे जो आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर्स हैं उनके लिए भी जो एक तरह से मोटिवेशन या पॉजिटिविटी, आप ऑलरेडी बहुत सारा काम कर रहे हो और हम लोग कुछ आपकी मदद नहीं कर रहे हैं, लेकिन आगे करेंगे, और आपका जो इतना सारा श्रम है उसके लिए जो भी हम लोग की तरफ से, क्योंकि देखिए मैं वैद्य भी हूँ, अपनी एक आपको पता है कि एक हमारी जो अपनी प्रोडक्ट लाइन है, या एक समझिए कि जो हम कमर्शियल एक्टिविटी करते हैं, इसी तरह से बहुत सारी जो हमारी जो आयुर्वेदिक इंडस्ट्रीज हैं, क्योंकि जब तक हर चीज़ के लिए धन की जरूरत होती है, और धन जो धनार्जन कर रहा है वही, और जिसको कमर्शियल बेनिफिट लेना है वैसे लोग सपोर्ट कर सकते हैं, तो कुछ ना कुछ हम लोग इस तरह से करके, और आगे जो है कुछ हम लोगों को एक्टिविटी प्लान करना है ग्लोबली। वनिता वहाँ ऑस्ट्रेलिया में है, और आज 15 अगस्त है, और मैं एक शुभ समाचार भी आप लोगों को देना चाहता हूँ। डॉक्टर वनिता शर्मा भी हमारे साथ उस प्रोजेक्ट में जुड़ी हुई हैं, और मतलब जो है हम लोगों ने, हमारी एक टीम ने मिल करके हम लोगों ने एक प्रोडक्ट डेवलप किया टू फाइट अगेंस्ट COVID-19। ऑलरेडी उसका जो है प्रोडक्ट का हमारा महाराष्ट्र से FDA हो चुका है, और प्रोडक्ट जो है ऑलरेडी इस समय जो है उसकी टॉक्सिसिटी स्टडी और केस स्टडी वगैरह करके इस ऑलरेडी इन क्लिनिकल ट्रायल्स लास्ट 1 वीक से हमारे 2 साइट्स पे पेशेंट्स का रिक्रूटमेंट स्टार्ट हो गया है, और हम उम्मीद करते हैं कि 25 से 30 अगस्त के बीच हमारी जो एंट्रीम क्लिनिकल ट्रायल की रिपोर्ट है वो भी आ जाएगी, और फर्स्ट वीक में फाइनल रिपोर्ट भी आ जाएगी। बहुत बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं हमारे प्रोडक्ट के, और 100% हर्बल एक्सट्रैक्ट बेस है, और अभी जो हमने पेशेंट्स पे जो ट्राई किया है, 2 से 3 मैक्सिमम 2 से 3 दिन में फीवर चला जाता है, 3rd-4th day में स्मेल और स्वाद पेशेंट का वापस आ जाता है, और 6 से 7 दिन के अंदर जो है वो पेशेंट पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं। क्लिनिकल ट्रायल्स में भी हम जो कर रहे हैं ये पूरी तरह से ICMR और आयुष और सबको इन्फॉर्म भी किया गया है, और ये हम स्टैंड अलोन ट्रायल्स कर रहे हैं जिसमें 50 पेशेंट्स को हमारी दवाई दी जाएगी, हमारा मतलब प्योरली आयुर्वेदिक प्रोटोकॉल होगा, और 50 जो पेशेंट्स हैं वो एलोपैथिक SOP या प्रोटोकॉल पे होंगे, और हम जो 5th day पे जो है कोविड टेस्ट हम करेंगे, और 10th day पे करेंगे, तो और बहुत सारे दूसरे भी जो मेडिकल पैरामीटर्स हैं प्रोग्रेस को देखने के लिए, वो सारे हमने अपने प्रोटोकॉल में सब ये किया हुआ है। तो इस तरह से मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोगों की सदिच्छाएं हमारे साथ रहें, और ये जो हमारा प्रयास है कामयाब हो, और जैसे ही धन्यवाद डॉक्टर विजय कुशवाहा जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you, Dr. Vijay Kushwaha ji. It was a pleasure to hear your thoughts about like bringing this global revolution and
requesting even Naveen ji, who is already doing like so much on his platform, which is Ayush Darpan General. So I would actually now request Dr. Naveen Joshi only to come on the platform and share his thought on this auspicious day, because he's the one who brought us all together today. Like, fortunately, on the occasion of Independence Day, through Ayush Darpan General Foundation Trust, he's the founder and editor for that, and he's a professor in Banaras Hindu University and a specialist in Marma Chikitsa and all these. So I would like to request him to just say a few words share his vote of thanks to everyone. I am Vanita ji. I am not a professor in Banaras Hindu University. I am in Uttarakhand Ayurveda University. मैं आपको इस कार्यक्रम को शुरुआत करने से पहले, मैं सबसे पहले इस कार्यक्रम को की जो रूपरेखा है वो क्यों रखी गई, तो हमारे आयुष दर्पण जर्नल पे अलोकिता धार जी का डांस प्रोग्राम पूरे महीनों से चल रहा है और वो बहुत काफ़ी उसको सराहा गया है। और मैं आज आपको स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर एक छोटा सा एक पंक्ति आपको बताना चाहूँगा। चलो फिर से वो नज़ारा याद कर लें, शहीदों के दिल में भी थी वो जो ज्वाला याद कर लें, जिसमें बहकर आज़ादी पहुंची थी किनारे पर, बलिदानियों की खून की वो धारा याद कर लें। चूँकि आज स्वतंत्रता दिवस है तो हमने आज ये कार्यक्रम इसीलिए प्लान किया है कि जिससे हम आज अपने देश के बारे में बात करें, स्वतंत्रता के बारे में बात करें और इंडिपेंडेंस के बारे में बात करें। हम सभी आयुर्वेद कम्युनिटी के लोग हैं हमारे साथ आज, जैसा कि मेलबर्न से काउंसलर जनरल का स्पीच जुड़ा, ने प्रयास किया उसको जोड़ने का, लेकिन वो चूंकि उसकी ऑडियो बहुत अच्छी नहीं थी तो वो बहुत अच्छे से प्ले नहीं हो पाया। हमारे साथ विभिन्न संस्थाओं के लोग जुड़े, ऑस्ट्रेलिया से वाइव आयुर्वेदा की डॉक्टर वनीता जुड़ी, हमारे साथ यूनाइटेड नेशंस के रिप्रेजेंटेटिव प्रोफेसर रामकृष्ण शाह जी जुड़े, जो हमारे हर इस कार्यक्रम के मोटिवेटर हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि आयुष दर्पण जनरल पे लॉकडाउन से जो ये कार्यक्रम चल रहे हैं उसके प्राइम स्पीकर जो हैं वो प्रोफेसर उमा शंकर निगम हैं। लगातार उनका अनइंटरप्टेड ये जो लेक्चर्स हैं वो चल रहे हैं, और ये लेक्चर्स केवल स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, मैं आपको बताना चाहूँगा ये जन सामान्य भी इसको देखते हैं, क्योंकि ये यूट्यूब पर जो फॉलोअर्स हैं हमारे तकरीबन वो 10,000 के आसपास पहुँचने वाले हैं लॉकडाउन में, तो उसमें बहुत सारे लोग सामान्य भी हैं। तीसरी चीज़ जो मैं बताना चाहूँगा ऑनलाइन एजुकेशन की, तो हम मर्म चिकित्सा का ऑलरेडी ऑनलाइन एजुकेशन दे रहे हैं, हम दो इस प्रकार के क्लासेस चला रहे हैं जिससे कि स्टूडेंट्स का बेनिफिट हो रहा है, साथ साथ योगाचार्य नेचुरोपैथी और आम पब्लिक भी इस विधा से रूबरू हो रही है। तो ये सब काम देश के लिए ही है और देश के हित में है। हमारे साथ इसी कार्यक्रम में ऑस्ट्रेलिया से वहाँ की जो मीडिया पर्सन है टॉनी जी वो भी जुड़े हैं, घर संस्था जो हिंदुज़्म को प्रमोट करती है बहुत ही अच्छा काम कर रही है, उसमें मैं भट्ट जो यहीं उत्तराखंड के हैं अल्मोड़ा के हैं और साथ साथ धाड़े जी भी जुड़े हैं आज, मैं उनका भी हार्दिक स्वागत करता हूं। हमारे साथ और भी बहुत सारे लोग यहां जुड़े हैं, पायस जी बहुत अच्छा उन्होंने अपना एक अच्छा उद्बोधन दिया। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आयुष दर्पण जर्नल, आयुष दर्पण का अर्थ है आयुष यानी आयुर्वेद योग यूनानी सिद्धा और होम्योपैथी का एक प्रकार से दर्पण है, ये हर उस विधा को प्लेटफॉर्म देता है, चाहे वो यूनानी हो, चाहे वो योग हो, चाहे वो सिद्धा हो, इवन हम लोग ताएची जैसे कार्यक्रम भी, ताएची जो एक प्रकार से वो भी इसी प्रकार से योग से ही निकला हुआ एक टेक्निक है जिसमें ब्रीदिंग को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है, हम उसको भी प्रमोट कर रहे हैं। हमारे पास लगातार मनहाल तोसीस जी जो हैं वो नेपाल के काठमांडू से अपने प्रोग्राम्स देते हैं। तो हम आप सभी का आयुष दर्पण एक पूरी आप सब की मिलाई हुई एक टीम है जिसने आज मैं अगर काउंट करूं तो काउंटलेस लोगों को जोड़ा है, मैं गिनती भी नहीं कर सकता कि कितने लोग इसमें आए और उन्होंने लेक्चर्स दिया। अब हमारे पास जब हम पेज को स्क्रॉल करते हैं तो पिछले लेक्चर्स ढूंढते हुए भी नहीं मिलते, अगर मैं काउंट करूं तो 200 250 300 स्पीकर्स आ करके अपना व्याख्यान दे करके चले गए, और कई नए लोग अभी आने हैं जिनमें अभी आपको बर्लिन वहाँ से हंगरी से भी अभी लोग जुड़ेंगे हमारे साथ,
और बहुत बड़ी बात है कि नाड़ी जैसे विज्ञान जिसको लोग शायद भूल चुके थे, ऐसे जो नाड़ी के हीलर्स हैं शिवानंद वडियार जी, उनको हमने केरल से उनकी लगातार हम सीरीज चलाएंगे। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आयुष दर्पण एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो 2010 से अपना कार्य कर रहा था, 2010 से इफेक्टिवली अपना काम कर रहा है और करता रहेगा। और मैं बताऊँ इसका जो इसको जो स्टार्टअप किया जिन्होंने, वो हमारे प्रदेश उत्तराखंड के माननीय मुख्यमंत्री थे जिन्होंने इसको लॉन्च किया, और आज सबसे बड़ी बात है कि वो आज हमारे HRD मिनिस्टर हैं। तो हमारा ये जो आयुष दर्पण का मंच है ये बहुत बहुत बड़ा मंच है, इसको हम नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन की तरह चलाते हैं, हम खुद इसमें एक प्रकार से अपनी अपनी भूमिका अदा करते हैं ताकि हम आयुर्वेद, योग, यूनानी, सिद्ध, होम्योपैथी जो हमारी भारतीय संस्कृति है, ये भी एक प्रकार से देश की सेवा है। प्रोफेसर निगम सर का आज भी एक लेक्चर होना है, प्रोफेसर तोमर सर ने कई सारे सेमिनार्स और वेबिनार्स हमारे प्लेटफॉर्म पे किए और इसको कई लोगों ने देखा, रामकृष्ण शाह जी के कई सारे प्रोग्राम्स यूनाइटेड नेशंस के बैनर तले यहाँ पे हुए हैं जिसमें कि वरप्रसाद जी भी आते हैं। तो ये सब एक प्रकार से देश सेवा ही है क्योंकि हम इस प्रकार से लोगों को जागरूक कर रहे हैं। कोरोना के समय में जब प्रायः लोग जो है वो आप अपने आप को, चाहे वो हमारे हमारे प्रोफेसर्स हों, चाहे हमारे स्टूडेंट्स हों, जब घर पे हैं तो उनको एक प्रकार से इंगेज करने के लिए हमने ये प्लेटफॉर्म जनरेट किया। आप सभी इस प्ले और ये सबसे बड़ा डॉक्टर वनीता जी, आज आपकी मदद से भारत और ऑस्ट्रेलिया जुड़ करके आज इंडिपेंडेंस डे पे हमने इतना बड़ा कार्यक्रम आयोजित किया जिसको आयुष मिनिस्ट्री ने भी सपोर्ट किया है। तो मैं आप सभी का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, अदा करता हूँ। और मैं आप चूंकि इस कार्यक्रम में वनीता जी से मैं आग्रह करूंगा कि ये कार्यक्रम जो है वो मेनली अलोकिता धार जी के पेट्रियोटिक डांस प्रोग्राम को लेकर प्लान किया गया है, तो आप उनको आमंत्रण दें और वो इस प्रकार से आज इस पूरे कार्यक्रम की जो ओरिजिनलिटी है, जो समा है, वो उसको बांधें। बहुत बहुत धन्यवाद एंड थैंक यू सो मच लाइक डॉक्टर नवीन जोशी। You had been doing extremely exceptional, you actually are committed to the community and the platform that's there, like the Ayush Darpan General. I actually myself started doing yoga along with Manhal Tosis, through Ayush Darpan live every day Australian time at 11:30 till almost 12:30, 1 o'clock. So I started practicing yoga during, because I'm home in the lockdown and we all are. So we may all take an advantage of doing that and logging into the Facebook portal of Ayush Darpan General. And I also put the link, share it with my Vibe Ayurveda and Vanita Sharma portfolio. But just before I get the our synergy or the energy for the day, Alokita Dhar, I would just request Dr. Naveen Joshi to just turn the camera towards our media partner, Dr. Tony. Yeah, sure. Sorry, not doctor, but Tony Sethi ji. Tony ji, yes. Tony ji ke baare mein main parichay de dun. Tony ji jo hai Australia mein do inke news papers hain. Tony ji baaki to khud batayenge. Aur ye sabse bada avsar hai ki ye pura event jo bhi humne aapne bola, ये सारा कवर कर रहे हैं, वो खुद इसमें शामिल हैं और ये ऑस्ट्रेलिया के अखबार में ये प्रकाशित होगा। तो टॉनी जी, आपका बहुत बहुत आयुष दर्पण जर्नल के इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। आप स्वयं अपने अखबार के बारे में और आप हमारे साथ ऑस्ट्रेलिया से जुड़े हैं, तो आप बताइए इस इवेंट के बारे में और क्या आप अपना भी थोड़ा सा अपने बारे में भी बताइए। थैंक यू सो मच जी, पहले तो बहुत बहुत बधाई हो सबको। आज इंडिपेंडेंस डे है और जो आप कर रहे हैं, इट इज समथिंग वेरी वेरी गुड, नाइस टू बी एसोसिएटेड। आई एम नॉट प्रिपेयर्ड एट ऑल, वनीता जी ने जस्ट नॉट टू लॉन्ग अगो गॉट मी इंट्रोड्यूस्ड एंड आई एम ऑलवेज वेरी मच बिहाइंड हर फॉर व्हाटएवर शी डज। आई बिलीव इन व्हाट वी कैन डू इज ह्यूज, इट्स जस्ट दैट मे बी आवर मार्केटिंग इज जस्ट नॉट राइट। If we get our act together,
there is no looking back. हमने अपना पेपर शुरू किया था about 13 years ago. That was the need of the hour. Lots of Indians were coming, and all of a sudden there was a perception that Indians just average hai, taxi chala sakte hain aur ye wo, which we felt very bad because Indians are the best, you know, most educated and robust community. So to vent out our issues, we started this publication. And since 13 years now, we haven't had any one negative story about any of our fellow citizens. We only talk about positive and good things. And we always will continue to do so in the future. And this is a very small hamara yogdan samjhiye to you know, do something for the community and do something for the great nation where we come from. So that's all for me. Thank you, Tony ji, and happy Independence Day. We are so pleased to hear just like even a few words. I know you were not prepared and you were not willing to, but I really wanted to show the face because I have been dealing with Tony ji for almost like as long as he had been there in Melbourne, and he's been imparting knowledge not only about Indian food through his portfolio like Facebook, Indian Food Australia, and so he's already contributing towards our nation India. And his paper's name is, newspaper is called Good Day India, and the magazine is called the Indian Weekly, which reflects like he's so connected with the motherland. And so it was very important for me to get you to show your face and say a few words. So I really, my gratitude to you. And keep doing what you're doing. And we would need your support right through even in the future. And because we want to keep doing this for the community and imparting our Ayurvedic knowledge or spiritual knowledge or yoga. And as even Dr. Naveen Joshi mentioned, like we all have to contribute and be connected and associated to support like not only the Indian community, but even people like the Indian diaspora in Australia, but across the globe, we need to be associated to spread this Indian culture and heritage. And thank you so much. And I would like to thank you even for that you are going to share our story that we, and the important message that we want to deliver to the whole community through Ayush Darpan Portal, the founder, Dr. Naveen Joshi, who actually connected us all through this portal and gave me opportunity as well to be able to connect. And I feel honored even for UN representative, Professor Ramkrishna Shahji, Professor Nigam, Professor Tomar. I've been listening to their, like all the just on Ayush Darpan, and all the talks like valuable that they share. Even I do timely, like some talks, I get honored to be invited by Ayush Darpan Portal to say some few words and share my knowledge and wisdom in Ayurveda to across the globe. Thank you. And now we would bring the color of Tiranga and get our wonderful dancer. Like she has a dance studio in Kolkata, Alokita Dhar, who is a pioneer, and she's going to perform a patriotic dance, like which is the heart and soul for the Independence Day celebration. So Alokita Dharji, let's have your wonderful performance, and then I will be
concluding with just few words after Alokita. After the program, we also play a national anthem, then we conclude the program. Yeah. Yes, absolutely. Yes. Thank you so much, everyone. Before I start, I would like to tell you about a little bit of my dance, like how Dr. Vanita Sharma said, like, we are trying to contribute from our part to every part of the world. So am I doing it with the culture that I'm trying to spread? I had the privilege of starting my dance studio in Chicago. And I worked there for 7 years with different organizations. And it was amazing and very overwhelming to see that the Indian dance and culture has been given a very great platform. And I did understand that all forms of dance are equally important. So I would like to congratulate, wish all of you a very happy Independence Day to all the dignitaries here. And wish that everyone promote dancing, as this is also one of the health concerns, and would want everyone to promote dancing for women of middle aged who left dancing at one point of time and get back to the passion once more again. I'm trying to show you a small portion of patriotic song for India. Of course, we all are working hard to make India Atmanirbhar, self-reliant India, and we look forward to that. Thank you so much. Just give me a second so that I can just set up with the music. Thank you.
Thank you, Alokita ji. Thank you, Alokita ji. That was magnificent and outstanding. That actually melted our heart and reminded our country because that portrays the rich cultural heritage of India. So thank you so much for your kind words, and I would really appreciate for you to, as being a woman and you're there in one part of the globe, I want you to promote for ladies like us who are into work and then they're into the household things and they have very less time left for their own dancing and their passion. So I would want you to please promote for us because it is definitely. Definitely. I being a woman, understand where you are coming from, and I have got a daughter who I actually want to get trained in the classical Indian dance, and I was already asking like, where is she based, like, can I get a training for her, like, from her? So that's wonderful, and it just like enlightened our. Thank you. Sorry. And I would want to thank Dr. Naveen Joshi and overall Dr. Shah for always being there to support me. Also Dr. Vara for there. They have always supported me and the cause for the dance. So I believe that the cause for the dance is to promote women like us. I'm sure there are a lot of teenagers who are dancing. And for my dance studio is promoting most on the traditional dances, which is modernized in different forms of different parts. It's hip hop, yes. Jazz, and ballet, and everything together. Thank you. I totally agree with you because we women shouldn't be just limited to the kitchen and the house. There is a lot more we can learn and do extra on top of like just the normal extra. House calls, like I mean, and it's very important for a woman to get out there and to even like do this as a hobby, or if they enjoy, like not only to be a professional dancer or singer or anything, you just do to ease your brain and calm your brain, and it de-stresses you. It works like a meditation, whether it's a dance or it's, and then it's an exercise, like. These are the things that people should be adapting for the lifestyle changes rather than just like sitting on the screens and doing, although we are doing this, like imparting all this knowledge and your art that you are trained in and years of your experience, like in doing demonstration of this classical dance. And Vande Mataram, that's all I would say. And Jai Hind, and we would love to see you more often, like even in our other programs, not only on Independence Day. Thank you, Alokita ji. And now I would just conclude by saying, like before we do the national anthem, play once more, that in a situation like coronavirus, where it is very amorphous situation that we are encountering, the best approach may actually be a need to be reconsider the situation and see what objective information we actually have and how dangerous is it for us. What can we do to minimize the risk and the dangers? The future is like new relationship between the food, the farming, rising nationalism and protectionist responses actually will prolong the economic recession into a depression, sharpening inequalities and polarizations. So greater unpredictability and more turbulent times lie ahead. This was said in the Hindu magazine. But even our Honorable Prime Minister Scott Morrison said last year, ahead at the planned visit, like that India is a natural partner for Australia, referring to the country's shared values, a point of differentiation with China.
India has strong expertise as a manufacturer of drugs, medical equipment, and Australia is a center for biomedical research, opening the possibilities for closer cooperation in the key sector. And it's hoped a new research partnership will help Australia's education sector to rebound after the pandemic, while also fostering closer cooperation on the development of new technologies, such as artificial intelligence, machine learning, quantum computing. So in solidarity, I pray for the well-being of all the mankind across the globe. This was my initiative to bring together the whole nation and the Indian nationals and other nationals, nationalities on this auspicious day to pray for the global peace. Jai Hind and Vande Mataram. Jai Hind. Thank you everyone for attending and hope you all enjoyed, and thank you very much for all the speakers and all the people, Alokita Dhar, Dr. Naveen Joshi, Dr. Chandraketu. We were blessed by the blessings of Swami Sri Kumarji, and even like everyone, whoever contributed little, especially like Tony Sethi Ji's for helping us to bring this story across the Indian nationals and the Indian diaspora across Australia, as well as like I would heartily congratulate Dr. Naveen Joshi and Dr. Professor Ram Krishna, and Dr. Dinesh Katoch had to join, unfortunately, because he's stuck like with the other celebration. So he was trying his best, but he couldn't make it on time. And we kept him open. But anyways, like it's always next time. And we are really glad that we could celebrate through this technology across the globe today and through Ayush Darpan portal. So thank you so much on behalf of Vibe Ayurveda and a doctor in Ayurvedic medicine, myself, Dr. Vinita Sharma, to all the presenters and the dignitaries and the audience, like without which we couldn't have been able to enjoy. So thank you so much. And we would play our national anthem and conclude the ceremony and the celebration today. धन्यवाद डॉक्टर वनीता जी. मैं अनुरोध करूंगा कि आप सभी अपने अपने स्थान पर सीधे खड़े हो जाएं, और चूंकि राष्ट्रगान हम करने वाले हैं तो राष्ट्रगान के बाद इस कार्यक्रम का समापन करेंगे. आप सभी अपने स्थान पर सीधे खड़े हो जाएंगे. थैंक यू. भारत माता की जय.